Okay, so this subject of ours, treasury and forex management, it is divided into two parts. One part is financial management, wherein you have topics like cost of capital, capital budgeting, working capital management, and so on. And the second part is treasury and forex management, wherein you have higher financial level topics like foreign exchange, derivatives, portfolio, and so on. So ye division aapko ekdam clear rehna chahiye. These classes which have started today, which are starting today, these are of the second part, okay, that is the foreign exchange part, the derivatives part. The first part, that is financial management classes, will start in a couple of weeks. I will announce that. That takes place at 11:30. Okay, aur ye wali classes jo at 2 o'clock. So, first of all, to avoid any confusion, ek bar apne curriculum kya hai, kisme kya portion hai, likh lete hai, so that we will be able to communicate in future. Okay, please write down. So, pure curriculum ko we are dividing into two parts. Part one. Part one is financial management. Part one, financial management. Financial management. Okay, please keep on writing. Financial management mein the topics are, number one, time value of money. Number one, time value of money. So compounding, discounting, vagaira, wo basically har chapter mein kaam aata hai, time value of money. Number two, capital budgeting. Number two, capital budgeting. Okay, koi naya project machine buy karna hai, uska decision, capital budgeting. Number three, cost of capital. Cost of capital, comma, capital structure. Cost of capital, comma, capital structure and leverage. Cost of capital, capital structure and leverage. Cost of capital, capital structure and leverage. And number four, working capital management. Number four, working capital management. Working capital management. ठीक है? तो ये अपना फर्स्ट पार्ट है, पार्ट वन. ठीक है, आई विल कॉल देम फाइनेंशियल मैनेजमेंट क्लासेस, एफएम वाला पार्ट है. उसके बाद पार्ट टू, पार्ट टू ट्रेजरी एंड फॉरेक्स मैनेजमेंट. पार्ट टू ट्रेजरी एंड फॉरेक्स मैनेजमेंट. ट्रेजरी एंड फॉरेक्स मैनेजमेंट, इसके अंदर जो टॉपिक्स है, नंबर वन, इंटरनेशनल फाइनेंस एंड ट्रेड. Number one, international finance and trade. International finance and trade. Number two, derivatives. Number two, derivatives. Number three, portfolio. Number three, portfolio management. Portfolio management. Number four, mutual funds. Number four, mutual funds. Number five, dividend policy. Dividend policy. Number six, valuation of bonds and equity. Valuation of bonds and equity. Valuation of bonds and equity. ठीक है? तो ये अपना पार्ट टू हो गया, ट्रेजरी एंड फॉरेक्स मैनेजमेंट. फर्स्ट पार्ट था फाइनेंशियल मैनेजमेंट. ठीक है, सो वी आर टुडे बिगिनिंग विथ द पार्ट टू का फर्स्ट टॉपिक, विच इज इंटरनेशनल फाइनेंस एंड ट्रेड. ओके, आई विल स्पीक अबाउट अदर इश्यूज एज इन, इफ यू आर नॉट क्वाइट अवेयर ऑफ द टाइमिंग्स, व्हेन आर द रिपीट क्लासेस टेकिंग प्लेस, ये सब मैं आज क्लास के एंड में बोल दूंगा. ठीक है, तो लेट्स स्टार्ट. फर्स्ट टॉपिक इज इंटरनेशनल फाइनेंस एंड ट्रेड. International finance and trade. International finance and trade. Okay. Now,
In class, we usually make a write-up of the practical as well as the theory portion, such that अगर अपने theory भी class में लिख रहे हैं, discuss करके लिख रहे हैं, तो obviously I would be satisfied if you would not have to spend time at home in preparing the theory from different textbooks, because we are covering it in class not only via discussion but via write-up. ठीक है, तो exactly one to one जो है ना, हर एक question may not relate to it but more or less it is covered. I will show you कि ठीक है, अगर अपने scanner open किए, क्या क्या questions आए हुए theory में, वो मेरे copy में covered है कि नहीं, you will find that they are covered. But आपका वो habit होना पड़ेगा कि जो class में discussion हुआ है उसी के help से exam का theory covered है. आप पेपर इज ऑलमोस्ट 50-50 बैलेंस्ड, 50% प्रैक्टिकल 50% थियरी, तो थियरी का भी इमेंस फोकस है. ठीक है, वो फोकस को मेंटेन करते हुए बढ़ेंगे. ओके, नाउ इंटरनेशनल फाइनेंस में द फर्स्ट डिस्कशन दैट वी नीड टू कैरी आउट इज अबाउट द फॉरेन एक्सचेंज मार्केट. फॉरेन एक्सचेंज मार्केट में वी नीड टू नो द स्ट्रक्चर ऑफ द फॉरेन एक्सचेंज मार्केट. Now, foreign exchange market is an over-the-counter market, OTC, versus exchange-traded market. जो stock market होता है, that's exchange-traded. There's an exchange where those who want to buy, they put up their prices. हम लोग इस दाम पे buy करना चाहते हैं. Those who want to sell the shares, they put up their prices. Out of all the buyers, जो सबसे ऊपर दाम पे खरीदने तैयार है, वो best buyer हुआ. Out of all the sellers, जो सबसे नीचे दाम पे बेचने को तैयार है, वो बेस्ट सेलर हुआ फॉर द बायर. और वो दाम स्क्रीन पे दिखता है. ठीक है, तो बहुत सारे लोग बाई करने तैयार हैं, कोई 200 पे, कोई 202 पे, कोई 205 पे. 205 पे जो बाई करना चाह रहा है, वो स्क्रीन पे आएगा कि हाँ 205 पे कोई बाई करने तैयार है, बेस्ट बायर. वैसे ही कोई सेल करना चाह रहा है 250 पे, कोई 230 पे, कोई 220 पे, कोई 210 पे. 210 पे जो लोएस्ट दाम पे सेल करना चाह रहा है, वो बेस्ट सेलर हुआ. अगर आपको ये जरा सा भी प्रॉब्लम लग रहा है इसको समझने में, ट्राई टू अंडरस्टैंड. नीचे दाम पे बाई करने तो कोई भी खड़ा हो जाएगा. जीरो पे बाई करना, माइनस पे बाई करना, मतलब हम बाई करेगा पैसा मिलना चाहिए, तो जाहिर है उसका तो प्रायोरिटी नहीं होगा ना. तो अगर तुमको नहीं समझ में आ रहा, तो बेस्ट जो बोल रहा था कि बायर तो बेस्ट वो होगा सेलर के लिए जो सबसे ऊपर दाम पे बाई करना चाह रहे हैं. तो somebody is willing to buy at 200, somebody is willing to buy at 202, somebody is willing to buy at 205. So screen pe kya aayega? 205. Out of the sellers, somebody is willing to sell at 250, somebody at 220, somebody at 210. So screen pe kaun aayega? 210. To aise jab trading screen pe trade dalne baithenge to ye dikhega 205 bid, 210 ask. तो अगर आपको अभी बाई करना है तुरंत, तो यू हैव टू बाय, तो यू हैव टू बाय फ्रॉम द वन हु इज वांटिंग टू सेल. तो 210 पे आप बाई कर सकते हो ना. इफ यू वांट टू बाय राइट नाउ, द बेस्ट प्राइस एट विच यू कैन बाय इज 210. दिस पर्सन इज विलिंग टू सेल. और अगर आपको बाई नहीं करना है, वेट करके बाई करना है, तो यू कैन स्टैंड इन द लाइन एंड पुट अ प्राइस ऑफ 206. तो ये हट के तुम यहाँ खड़ा हो जाएगा 206 पे. नाउ यू बिकम द बेस्ट बायर ना. तो बेसिकली एक्सचेंज मार्केट में जो है ना, स्टॉक मार्केट में, तो इस तरह से ट्रेडिंग होता है. ये जो चल रहा था मेरा, अभी वो फोकस नहीं चल रहा है, और ना ही अपने करिकुलम का ट्रेडिंग पे फोकस है. यू हैव टू फोकस ऑन द करिकुलम, ट्रेडिंग पे फोकस है ही नहीं. बट फिर भी तुमको रफली जानना चाहिए कि स्टॉक मार्केट में तो ये होता है. फॉरेन एक्सचेंज मार्केट इज नॉट एन एक्सचेंज ट्रेडेड मार्केट. वो कोई NSE BSE वाला मार्केट नहीं है. ठीक है, फॉरेन एक्सचेंज मार्केट इज एन ओवर द काउंटर मार्केट. ओवर द काउंटर वर्ड पे अगर स्ट्रेस दे, ओवर द काउंटर मार्केट, तो बोलना चाह रहे हैं अपने बैंक के पास गए, तो बैंक के काउंटर पे तो खड़े हैं. अपने बैंक के पास गए, बैंक के काउंटर पे खड़े हैं, और बैंक अपने को रेट कोट करेगा. बैंक अपने को रेट कोट करेगा, तो बैंक वाला रेट कोट किया रुपी पर डॉलर, रुपी पर डॉलर 64.20/64.70. ये बैंक वाला रेट कोट किया 64.20/64.70. तो इसका मतलब इफ यू वांट टू बाय डॉलर, वी हैव टू बाय एट 64.7. इफ यू वांट टू सेल डॉलर, यू विल सेल एट 64.2. यू एज अ कस्टमर विल हैव टू सफर. खरीदते समय ज्यादा रेट लगेगा, बेचते समय कमती रेट मिलेगा. ठीक है, ये ट्रांजैक्शन कॉस्ट टाइप हो गया. तो फॉरेक्स मार्केट इस टाइप का मार्केट है. अब
हो सकता है प्राइमा फेशिया किसी स्टूडेंट को लगे कि सर ये, और जो आप यहाँ पे बोल रहे थे यहाँ पे भी तो ऐसे ही दिख रहा था, सेम चीज़ नहीं है। एक ही आदमी बाई और सेल करने यहाँ नहीं खड़ा था, आउट ऑफ मिलियंस ऑफ बायर्स ही वॉज द बेस्ट बायर, आउट ऑफ मिलियंस ऑफ सेलर्स ही वॉज द बेस्ट सेलर। यहाँ पे अलग चीज़ हो रहा है, यहाँ पे तो वो जो बैंक है ना वो खुद ही बिड रेट और खुद ही आस्क रेट कोट कर रहा है, बैंक वाला ही बिड और बैंक वाला ही आस्क रेट कोट कर रहा है। तो सेम पर्सन इज विलिंग टू बाय विलिंग टू सेल, ही इज मेकिंग अ मार्केट, बाजार बना रहा है। तो जिसको बैंक से बाई करना है बाई करो 64.7 पे, जिसको बैंक को सेल करना है सेल करो 64.2 पे। मैं एक बार इसके इलैबोरेशन में बाद में फिर से आऊँगा, अभी मेरे को एक बार स्ट्रक्चर बताना था। तो अगर अपने थियरी क्वेश्चन आता है, आया हुआ क्वेश्चन है, व्हाट आर द एसेंशियल एलिमेंट्स ऑफ द फॉरेन एक्सचेंज मार्केट, व्हाट आर द एसेंशियल, यू डोंट हैव टू राइट इन बिटवीन प्लीज, कुछ भी बीच में लिखने का जरूरत नहीं है, एवरीथिंग विच आई एम स्पीकिंग आई विल डिक्टेट उसके बाद, ठीक है, जस्ट फोकस ऑन लिसनिंग, ठीक है, एंड जहाँ पे मैं पूछूंगा वहाँ पे नेचुरली जो मन में आएगा उसका जवाब देने में। तो सपोज क्वेश्चन आता है एलिमेंट्स ऑफ द फॉरेन एक्सचेंज मार्केट, तो पहला बात है डेफिनेशन, फॉरेन एक्सचेंज मार्केट इज अ मार्केट वेयर फॉरेन करेंसीज आर बॉट एंड सोल्ड अगेंस्ट वन अनदर, डिफाइन कर देंगे, ये एक ऐसा मार्केट है जिसमें करेंसीज आर बॉट एंड सोल्ड अगेंस्ट वन अनदर, ठीक है। ये मार्केट जो है एक्सचेंज ट्रेडेड है कि ओवर द काउंटर है, ओवर द काउंटर है, थोड़ा एलैबोरेट कर देंगे। इसका मतलब इस मार्केट में फॉर इंस्टेंस रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया आरबीआई इज द रेगुलेटर, नॉट सेबी, आरबीआई इज द रेगुलेटर, और आरबीआई ने अपॉइंट किया है ऑथोराइज्ड डीलर्स, ऑथोराइज्ड डीलर्स प्राइमरली बैंक्स, बैंक्स के अलावा थॉमस कुक वगैरह भी है नॉन बैंक्स, हु आर इंटाइटल्ड टू कोट बिड एंड आस्क रेट फॉर अ करेंसी, हु आर इंटाइटल्ड टू कोट बिड रेट एंड आस्क रेट फॉर अ करेंसी। तो जो ऑथोराइज डीलर है वो बिड रेट आस्क रेट दोनों कोट करेगा और आप जाके बाई या सेल कर सकते हो। तो फॉरेन एक्सचेंज मार्केट इस तरह से फंक्शन करते हैं। फॉरेन एक्सचेंज मार्केट में देर आर थ्री लेवल्स, जो टॉप लेवल है इज द ट्रांजैक्शन बिटवीन द आरबीआई एंड बैंक्स, बिटवीन द आरबीआई एंड बैंक्स, आरबीआई बैंक से बाई सेल करता है, वो हो गया टीयर वन। सेकेंड लेवल होल सेल और इंटर बैंक मार्केट, होल सेल और इंटर बैंक मार्केट जहां पे एक बैंक दूसरे बैंक से बाई सेल कर रहा है। और तीसरा अपना लेवल रिटेल मार्केट, जहाँ पे तुम ट्रैवल करने जा रहे हैं बाहर तो तुमको रुपया दे के डॉलर चाहिए ना, कोई बाहर से आ रहा है, कोई कंपनी इंपोर्ट कर रहा है उसको डॉलर पे करना है, कोई एक्सपोर्ट कर रहा है पाउंड रिसीव करना है, तो उस लेवल पे जो ट्रांजैक्शन दैट्स द रिटेल मार्केट, व्हाट मार्केट, रिटेल मार्केट। तो एक तरह से एसेंशियल एलिमेंट्स ऑफ फॉरेन एक्सचेंज मार्केट में हम लोग इस तरह से अपना आंसर स्ट्रक्चर करेंगे कि फॉरेन एक्सचेंज मार्केट इज द मार्केट वेयर करेंसीज आर बॉट एंड सोल्ड अगेंस्ट वन अनदर। उसके बाद वी विल एक्सप्लेन दैट ये ओटीसी मार्केट है जिस पे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने ऑथोराइज डीलर्स को अपॉइंट किया है जो लोग बिड रेट आस्क रेट कोट करते हैं, ठीक है। फिर इस मार्केट में तीन लेवल्स हैं, एक है टीयर वन टॉप लेवल आरबीआई एंड बैंक्स, दूसरा है टीयर टू होल सेल और इंटर बैंक, और तीसरा है रिटेल लेवल, ठीक है। तो ये एसेंशियल फीचर्स ऑफ फॉरेन एक्सचेंज मार्केट हो गया, ठीक है। तो लेट स्टार्ट, लिखो पॉइंट नंबर वन, स्ट्रक्चर ऑफ द फॉरेन एक्सचेंज मार्केट। पॉइंट नंबर वन, स्ट्रक्चर ऑफ द फॉरेन एक्सचेंज मार्केट, स्ट्रक्चर ऑफ द फॉरेन एक्सचेंज मार्केट, स्ट्रक्चर ऑफ द फॉरेन एक्सचेंज मार्केट, स्ट्रक्चर ऑफ द फॉरेन एक्सचेंज मार्केट। ओके, तो इसके अंदर पहला बुलेट डेफिनेशन, फॉरेन एक्सचेंज मार्केट, फॉरेन एक्सचेंज मार्केट इज अ मार्केट वे, इज अ मार्केट वे फॉरेन करेंसीज आर बॉट एंड सोल्ड अगेंस्ट वन अनदर। फॉरेन एक्सचेंज मार्केट इज अ मार्केट वे फॉरेन करेंसीज आर बॉट एंड सोल्ड अगेंस्ट वन अनदर, इज अ मार्केट वे फॉरेन करेंसीज आर बॉट एंड सोल्ड अगेंस्ट वन अनदर, इज अ मार्केट वे फॉरेन करेंसीज आर बॉट एंड सोल्ड अगेंस्ट वन अनदर, इज अ मार्केट वे फॉरेन करेंसीज आर बॉट एंड सोल्ड अगेंस्ट वन अनदर, आर बॉट एंड सोल्ड अगेंस्ट वन अनदर, फुल स्टॉप। पैराचेन सेकेंड बुलेट टाइप, टाइप के अंदर फॉरेन एक्सचेंज मार्केट इज एन ओवर द काउंटर मार्केट, फॉरेन एक्सचेंज मार्केट इज एन ओवर द काउंटर मार्केट,
foreign exchange market is an over the counter market bracket OTC. Is an over the counter market bracket OTC. Bracket mein it is not exchange traded. Bracket mein it is not exchange traded market. Bracket mein it is not exchange traded market. It is not exchange traded market. It is not exchange traded market. Bracket close. Full stop. RBI, the regulator. RBI, comma, the regulator. RBI, comma, the regulator has. RBI, comma, the regulator has appointed banks to act as authorized dealers. Has appointed banks to act as authorized dealers. Has appointed banks to act as authorized dealers. Full stop. These dealers, quote, QUOTE, these dealers quote, bid and ask rates. Bid, BID, bid and ask rates. Bid and ask rates for a currency. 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 Full stop. Parachange. Thus SBI, State Bank of India. Thus SBI may quote dash next line. Copy karna. Rupee per dollar dash 64.20/64.70. SBI may quote 64.20/64.70. एरो देके लिख देना ये क्या हो गया बिड रेट और ये हो गया आस्क और ऑफर रेट आस्क और ऑफर रेट ठीक है तो इस तरह से कोटेशन चलेगा तो कस्टमर को अगर डॉलर बाई करना है ही कैन बाय एट 64.7 Customer wants to sell dollar, he can sell at 64.2. There is a pain involved. Na? Upar daam pe khareed rahe, niche daam pe bech rahe. That's the way it happens. Theek hai? Next line. So a customer can buy dollar from SBI. A customer can buy dollar from SBI at 64.7. At 64.7 and sell dollar to SBI at 64.2. Full stop. ठीक है तो पहला था डेफिनेशन दूसरा था टाइप तो याद करने वाइज तुम ध्यान ये रखिएगा कि डेफिनेशन में करेंसीज आर बॉट एंड सोल्ड टाइप में कौन सा मार्केट एक्सचेंज ट्रेडेड या OTC
the central bank, the government of the country announces a fixed rate. Announces a fixed rate. We call it pegging. What do we call it? Pegging. P-E-G-G-I-N-G, pegging. So, jaise China follows a fixed exchange rate system. So, one US dollar is equal to how many Chinese yuan? One US dollar equal to how many Chinese yuan? It's fixed by the Chinese government and is not allowed to change by demand supply forces. Chahe jitna hi demand ho jaye, supply ho jaye, the exchange rate will not change. It will only change when the Chinese government will change the peg. Will change the peg. It's called a fixed system. Bolne ka scope hi nahi hai. Fixed. Exchange rate fixed kar diya government. Theek hai? Dusra ho gaya floating exchange rate system. Floating exchange rate system is a system where exchange rates are determined by demand supply forces. Exchange rates are determined by demand supply forces. The government does not announce any exchange rate. ठीक है तो greater demand होगा the rate will rise, greater supply होगा the rate will fall. Floating system में दो तरह का होता है, एक होता है clean float, एक होता है dirty float. एक होता है clean float, एक होता है dirty float. Clean float मतलब the central bank RBI never intervenes. जो अपना tier 1 था ना पीछे tier 1 था, उसमें क्या लिखे थे? Transactions between RBI and banks, that should not be there. Clean float में RBI will never intervene. It will allow free forces of demand and supply to operate, no matter whatever happens. Dirty float or managed float is a system of exchange rate wherein exchange rates are primarily determined by demand supply forces, but the central bank intervenes from time to time to prevent excessive volatility of exchange rate. RBI exchange rate ko hone dega jo ho raha hai. बट बहुत भयानक रूप से अगर चेंज हो रहा है एक्सचेंज रेट तो बीच में इंटरवीन करेगा स्मूदिन करने के लिए, वॉलेटिलिटी कम करने के लिए. तो वी इन इंडिया हैव द मैनेज्ड और डर्टी फ्लोट, द मैनेज्ड और डर्टी फ्लोट, जहां पे आरबीआई को कोई प्रॉब्लम नहीं है डॉलर 50 से 70 जाए कि 80 जाए, इट इज नॉट कंसर्न्ड. बट 50 से अगर 70 जाना है तो फटाफट जाए कि धीरे धीरे जाए, धीरे धीरे जाए, उसके लिए आरबीआई इंटरवीन करेगा. उसको बोलते हैं मैनेज्ड फ्लोट और डर्टी फ्लोट. ठीक है तो ये एक्सचेंज रेट रेजीम हो गया. ठीक है, लेट्स राइट डाउन एक्सचेंज रेट सिस्टम. तो एक्सचेंज रेट सिस्टम में दो पार्ट कर दिए, वन इज द फिक्स्ड सिस्टम एंड द अदर इज फ्लोटिंग सिस्टम. फिक्स्ड सिस्टम, फ्लोटिंग सिस्टम. और फ्लोटिंग सिस्टम में दो था, फ्लोटिंग सिस्टम में वन इज द क्लीन फ्लोट, क्लीन फ्लोट, एंड द अदर इज द डर्टी और मैनेज्ड फ्लोट, डर्टी और मैनेज्ड फ्लोट, डर्टी और मैनेज्ड फ्लोट, डर्टी और मैनेज्ड फ्लोट. ठीक है, तो फिक्स सिस्टम, फिक्स सिस्टम के अंदर लिख दिए वहीं पे, जैसे एरोज लिखा रहो वैसे ही करना. फिक्स सिस्टम के अंदर एक्सचेंज रेट इज फिक्स्ड, एक्सचेंज रेट इज फिक्स्ड बाय द गवर्नमेंट, एक्सचेंज रेट इज फिक्स्ड बाय द गवर्नमेंट, बाय द गवर्नमेंट, एंड इज नॉट अलाउड टू चेंज, एंड इज नॉट अलाउड टू चेंज, and is not allowed to change. Full stop. This is also known as currency pegging. This is also known as currency pegging. This is also known as currency pegging. P-E-G-G-I-N-G. Currency pegging. P-E-G-G-I-N-G. Pegging. Full stop. वहीं पे, उसी में continued. Thus, China for instance. Thus, China for instance. Thus, China for instance, China for instance, example, China for example, China for instance, pegs its currency, P-E-G-S, pegs its currency, P-E-G-S, pegs its currency, yuan, pegs its currency, yuan, Y-U-A-N, yuan, pegs its currency, yuan, Y-U-A-N, yuan, to the US dollar, to the US dollar. To the US dollar, to the US dollar. ठीक है, यहां पे क्लीन फ्लोट के अंदर
इधर में क्लीन फ्लोट के अंदर एक्सचेंज रेट्स आर डिटरमाइंड बाय द फ्री फोर्सेस ऑफ डिमांड एंड सप्लाई. क्लीन फ्लोट के अंदर एक्सचेंज रेट्स आर डिटरमाइंड बाय द फ्री फोर्सेस ऑफ डिमांड एंड सप्लाई. एक्सचेंज रेट्स आर डिटरमाइंड बाय द फ्री फोर्सेस ऑफ डिमांड एंड सप्लाई. एक्सचेंज रेट्स आर डिटरमाइंड बाय द फ्री फोर्सेस ऑफ डिमांड एंड सप्लाई. By the free forces of demand and supply. Full stop. That sorry. Full stop. के बाद full stop. There is no central bank intervention. There is no central bank intervention. फिर डर्टी और मैनेज फ्लोट के अंदर ऑल दो एक्सचेंज रेट्स आर प्राइमरली डिटरमाइंड बाय डिमांड सप्लाई फोर्सेस. ऑल दो एक्सचेंज रेट्स आर प्राइमरली डिटरमाइंड बाय डिमांड सप्लाई फोर्सेस. Although exchange rates are primarily determined by demand supply forces, comma, central bank intervenes from time to time to moderate the fluctuations. Fluctuations. Full stop. India follows a dirty float system. Point number three. Third point है currency exposure or foreign exchange exposure. Okay, listen carefully. Now once again, currency exposure, foreign exchange exposure is a very important question for the exam. Okay? Jo point number one tha, that question has come in the exam, but it's not very important. Jo point number two tha, exchange rate systems, wo jyada important nahi hai, but ek bar uska general awareness required tha. Point number three is very, very important. It has come in the exam a number of times. So listen carefully. Exchange rate change hone se, एक कंपनी का कैश फ्लोज इनकम स्टेटमेंट बैलेंस शीट गेट्स अफेक्टेड. तो वी डिफाइन करेंसी एक्सपोजर एज द सेंसिटिविटी ऑफ द मार्केट वैल्यू ऑफ अ फर्म टू अनएक्सपेक्टेड चेंजेस इन एक्सचेंज रेट. करेंसी एक्सपोजर इज डिफाइंड एज द सेंसिटिविटी ऑफ द मार्केट वैल्यू ऑफ अ फर्म to unexpected changes in exchange rate. Theek hai to? So this is not just an English language statement. This is the definition of currency exposure. Exchange rate unexpectedly jo change hoga. Pehle uska matlab kya hua? Uska matlab ye hua ki abhi apne aage jab padhenge aur aise bhi student ko samajh mein aata hai main jo bolne ja raha hu. Aaj spot rate chal raha hai rupees 64 per dollar. Spot word bolne se samajh mein aa raha hai spot. Abhi ka baat kar rahe hain. Aur aaj hi six month forward rate चल रहा है ₹66 per dollar. यानी बैंक के पास अगर जाओगे और बैंक से कॉन्ट्रैक्ट करोगे कब का छः महीने बाद का वो रेट फिक्स हो सकता है 66. और बैंक से जाओगे और आज ही बाई सेल करना चाह रहे हो डॉलर तो रेट क्या है 64. तो स्पॉट रेट आज के लिए, फॉरवर्ड रेट बाद के लिए, पर फॉरवर्ड रेट तय कब हो जाता है? आज. तो बोलने का मतलब स्पॉट रेट 64 है, फॉरवर्ड रेट 66 है.
तो ये जो 64 से 66 है ये तो बाजार एंटिसिपेट कर चुका है, ये तो बाजार में है 64 66, पर अगर 6 महीने बाद एक्सचेंज रेट हो गया 66.6, क्या हो गया 66.6, तो ऐसे देखा जाएगा तो चेंज हुआ है 64 से 66.6, रेट आज 64 है, 6 महीने बाद स्पॉट रेट हो गया 66.6। तुमसे मैं पूछूंगा चेंज कितना हुआ, तुम बोलेगा 2.6, पर ये 2.6 में से कितना एंटिसिपेटेड था, 2 तो एंटिसिपेटेड था, अनएंटिसिपेटेड कितना था 0.6। वो जो 0.6 अनएंटिसिपेटेड था उसके कारण कंपनी का जो मार्केट वैल्यू अफेक्टेड होगा, दैट अफेक्ट इज नोन एज व्हाट, करेंसी एक्सपोजर। तो करेंसी एक्सपोजर को सॉफ्ट इंग्लिश लैंग्वेज में पकड़े तो एक्सपोजर मतलब एक्सचेंज रेट चेंज होने से फर्क पड़ेगा, फर्क पड़ना इज एक्सपोजर। टेक्निकल स्टेटमेंट, करेंसी एक्सपोजर में किस चीज पे फर्क, मार्केट वैल्यू, किस पे मार्केट वैल्यू। कंपनी का बाजार में 10 लाख शेयर्स है, 10 लाख शेयर्स छोड़ा हुआ है और शेयर का दाम चल रहा है 220, तो 220 इंटू 10 लाख इज द मार्केट वैल्यू ऑफ इक्विटी और द मार्केट कैपिटलाइजेशन ऑफ द फर्म। 10 लाख शेयर्स है, 220 शेयर प्राइस है, तो 10 लाख इंटू 220 इज द मार्केट कैपिटलाइजेशन ऑफ द फर्म, ठीक है, विच डिपेंड्स अपॉन अ नंबर ऑफ थिंग्स, कंपनी कैसा ऑपरेट कर रहा है, कैसा प्रॉफिट कमा रहा है, कैसा क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा है, ठीक है। तो और अगर अनएक्सपेक्टेड चेंजेस इन एक्सचेंज रेट से कंपनी का मार्केट वैल्यू अफेक्ट हो जाता है द कंपनी सेट टू बी फेसिंग करेंसी एक्सपोजर, ठीक है। तो करेंसी एक्सपोजर कोई भी हालत में वी विल नॉट राइट एनी डायल्यूटेड स्टेटमेंट इन द एग्जाम, इट रेफर्स टू द सेंसिटिविटी ऑफ द मार्केट वैल्यू ऑफ अ फर्म टू अनएंटिसिपेटेड चेंजेस इन एक्सचेंज रेट, ठीक है। प्रिपेयर करते समय इफ यू फील लैंग्वेज हैवी हो रहा है, रिटेन नहीं हो रहा है, तो लेट्स लाइटन इट आउट। इट इज द सेंसिटिविटी ऑफ वाई टू एक्स, सेंसिटिविटी ऑफ वाई विथ रिस्पेक्ट टू एक्स। वॉट इज वाई, मार्केट वैल्यू ऑफ द फर्म। वॉट इज एक्स, अनएंटिसिपेटेड चेंजेस इन एक्सचेंज रेट, ठीक है, दैट इज करेंसी एक्सपोजर, ठीक है। तीन तरह का करेंसी एक्सपोजर होता है, वन इज कॉल्ड ट्रांजैक्शन, द अदर इज कॉल्ड इकोनॉमिक एंड द थर्ड इज कॉल्ड अकाउंटिंग। ट्रांजैक्शन एक्सपोजर, इकोनॉमिक एक्सपोजर, अकाउंटिंग एक्सपोजर, ट्रांजैक्शन, इकोनॉमिक, अकाउंटिंग, वो तीनों एक एक करके समझाएंगे, ठीक है। तो इनके ऊपर शॉर्ट नोट्स आते हैं, लिखना प्लीज। करेंसी एक्सपोजर इज डिफाइंड एज, करेंसी एक्सपोजर इज डिफाइंड एज, करेंसी एक्सपोजर इज डिफाइंड एज, इज डिफाइंड एज डैश, नेक्स्ट लाइन ओपन इनवर्टेड कॉमा, सेंसिटिविटी, सेंसिटिविटी ऑफ द मार्केट वैल्यू ऑफ अ फर्म, सेंसिटिविटी ऑफ द मार्केट वैल्यू ऑफ अ फर्म, सेंसिटिविटी ऑफ द मार्केट वैल्यू ऑफ अ फर्म टू अनएक्सपेक्टेड चेंजेस इन एक्सचेंज रेट, सेंसिटिविटी ऑफ द मार्केट वैल्यू ऑफ अ फर्म टू अनएक्सपेक्टेड चेंजेस इन एक्सचेंज रेट, सेंसिटिविटी ऑफ द मार्केट वैल्यू ऑफ अ फर्म टू अनएक्सपेक्टेड चेंजेस इन एक्सचेंज रेट, सेंसिटिविटी ऑफ द मार्केट वैल्यू ऑफ अ फर्म टू अनएक्सपेक्टेड चेंजेस इन एक्सचेंज रेट, क्लोज इनवर्टेड कॉमा, फुल स्टॉप हो गया, क्लोज इनवर्टेड कॉमा, फुल स्टॉप। पैरा चेंज, ऑल फर्म्स आर अफेक्टेड बाय एक्सचेंज रेट चेंजेस, ऑल फर्म्स आर अफेक्टेड बाय एक्सचेंज रेट चेंजेस, ऑल फर्म्स आर अफेक्टेड बाय एक्सचेंज रेट चेंजेस। लुक एट द हार्ड लैंग्वेज, मैंने बोलना चाह रहा हूं कि हर फर्म एक्सचेंज रेट से अफेक्टेड होता है। इफ यू थिंक अबाउट इट, आपको क्वेश्चन होगा इस लैंग्वेज पे कि सर आप हर फर्म का कैसे लिख दिए, ठीक है, बिकॉज अपने अनुसार तो जो फर्म्स एक्सपोर्ट करते हैं, जो फर्म्स इंपोर्ट करते हैं, उनको ही फर्क पड़ना चाहिए। मैं लिखा रहा हूं यहां पे ऑल फर्म्स आर अफेक्टेड बाय एक्सचेंज रेट चेंजेस, और ऑलमोस्ट ऑल भी नहीं लिखा है, ऑल फर्म्स आर अफेक्टेड बाय एक्सचेंज रेट चेंजेस डैश डैश, सम डायरेक्टली कॉमा सम इनडायरेक्टली। नेक्स्ट लाइन पैरा चेंज, सम सिग्निफिकेंटली कॉमा सम इनसिग्निफिकेंटली। तो हमने बोला है कि सारे फर्म्स को एक्सचेंज रेट से इफेक्ट पड़ेगा, किसी किसी में इफेक्ट एकदम डायरेक्टली दिख जाता है, किसी किसी में एकदम बहुत इनडायरेक्ट है,
किसी में बहुत जोर का इंपैक्ट है तो मैनेज करना जरूरी है, किसी में इतना इनसिग्निफिकेंट है कि डजेंट मैटर, छोड़ना, वैसा इनसिग्निफिकेंट, ठीक है. पैरा चेंज, देर आर थ्री टाइप्स ऑफ करेंसी एक्सपोजर, देर आर थ्री टाइप्स ऑफ करेंसी एक्सपोजर, there are three types of currency exposure, there are three types of currency exposure, dash, number A, transaction, number A, transaction exposure, transaction exposure, ठीक है. तो इस पर एकदम सिंपल सिंपल डायरेक्ट इफेक्ट है, सुनना प्लीज. इंडियन फर्म है, एक्सपोर्ट किया गुड्स यूएस में, इंडियन फर्म एक्सपोर्टेड गुड्स टू यूएस, द बिल द इनवॉइस वॉज ड्रॉन एट $5,00,000, बिल बना $5,00,000 का, 3 महीने बाद $5,00,000 आने वाला है. तो इंडियन फर्म है, एक्सपोर्ट किया यूएस में, बिल बनाया डॉलर्स में, $5,00,000 3 महीने बाद आने वाला है. तो इन दैट केस वो $5,00,000 जो 3 महीने बाद आएगा, उस समय एक्सचेंज रेट क्या होगा और घर पे कितना रुपया आएगा, दैट इज सर्टन और अनसर्टन? अनसर्टन. $5,00,000 किस रेट पे कन्वर्ट होगा 3 महीने बाद, अनसर्टन है, ठीक है. तो ये जो अनसर्टेनिटी है, दैट इज ट्रांजैक्शन एक्सपोजर. माइंड इट इफ यू सॉ द लैंग्वेज, इसमें कितना डॉलर आने वाला है वो सर्टन था कि अनसर्टन था? सर्टन था, सर्टन. मैं बोला $5,00,000 आने वाला है, आई सेड $5,00,000 आने वाला है, पर $5,00,000 जो आने वाला है उससे रूपी कितना आएगा वो क्या था? अनसर्टन, ठीक है. तो डिफाइन कैसे किया जाता है, डिस्कस कर रहे, लिखना मत. ट्रांजैक्शन एक्सपोजर अराइजेस, ट्रांजैक्शन एक्सपोजर अराइजेस व्हेन अ फर्म हैज अ नोन अमाउंट ऑफ फॉरेन करेंसी पेएबल और फॉरेन करेंसी रिसीवेबल. नोन अमाउंट वर्ड यूज हुआ है, व्हेन अ फर्म हैज अ नोन अमाउंट ऑफ फॉरेन करेंसी पेएबल और फॉरेन करेंसी रिसीवेबल, द होम करेंसी इक्विवेलेंट ऑफ विच इज अनसर्टन. The home currency equivalent of which is uncertain. Second story, US firm है, US firm है, India से, US firm है, ठीक, वैसा ही language ले रहा हूँ, पर US firm से, US firm India से import की है, US firm India से import की है, हम लोग India point of view से, US firm point of view सोच रहे हैं, US firm India से import की है, और जो Indian party है ना, वो bill रुपया ही बना है, bill रुपया ही बना है, not आश्चर्य का चीज़ हो सकता है, bill रुपया ही बने, तो बिल रुपया बना है $50,00,000. तो यूएस फर्म को ₹50,00,000 पे करना है, यूएस फर्म को ₹50,00,000 पे करना है. इस बार रुपीज़ फॉरेन करेंसी है, अगर यूएस फर्म वाइज सोचोगे तो रुपी क्या है? फॉरेन करेंसी. और डॉलर क्या है? होम करेंसी. तो यूएस फर्म को पता है 3 महीने बाद ₹50,00,000 पे करना है, पर वो ₹50,00,000 पे करने के चक्कर में कितना डॉलर जाएगा, दैट इज सर्टन और अनसर्टन? अनसर्टन, दैट इज ट्रांजैक्शन एक्सपोजर. ट्रांजैक्शन एक्सपोजर, ठीक है, ट्रांजैक्शन एक्सपोजर. हिंडाल्को, हिंडाल्को ने एक्सटर्नल कमर्शियल बोरिंग, बाहर से डॉलर बोरिंग लिया है, $500 मिलियन बोरो कर रखा है, उसके बैलेंस शीट में है $500 मिलियन बोरो कर रखा है, ठीक है, एट द रेट ऑफ से 7% इंटरेस्ट बोरो कर रखा है. तो इन दैट केस उसको इंटरेस्ट पे करना है, लोन भी चुकाना है, कितना कितना इंटरेस्ट पे करना है, क्या लोन चुका रहा है, एकदम क्लियरली पता है. पर हर बार जब चुकाने का बारी आएगा तब बाजार से डॉलर खरीदना पड़ेगा, तो कितना रुपया जाएगा चुकाने में, दैट इज सर्टन और अनसर्टन? अनसर्टन, दैट इज ट्रांजैक्शन एक्सपोजर. किसी फर्म ने, इंडियन फर्म ने यूके में पैसा लगा रखा है, यूके में, ठीक है, यूके में पैसा लगा रखा है, कितना पाउंड आने वाला है वो पता है, पर वो पाउंड जो आएगा उससे रुपया कितना आएगा, व्हाट इज दैट? अनसर्टन, दैट इज ट्रांजैक्शन एक्सपोजर. यानी कम से कम मिनिमम 4 चीज से तो ट्रांजैक्शन एक्सपोजर होता ही है, या तो एक्सपोर्ट, या फिर इम्पोर्ट, या फिर फॉरेन करेंसी बोरोइंग, या फॉरेन करेंसी इन्वेस्टमेंट. इन चारों से ट्रांजैक्शन एक्सपोजर होगा. चारों में कॉमन क्या है? द फॉरेन करेंसी पेएबल और रिसीवेबल इज नोन, बट द होम करेंसी इक्विवेलेंट इज व्हाट? नॉट नोन, ठीक है. तो दिस एक्सपोजर इज अ डायरेक्ट, दिस एक्सपोजर इज डायरेक्ट, एकदम सीधा दिखता है. ओके, डॉलर इतना आने वाला है, डॉलर गिरने का डर. ओके, पाउंड इतना जाने वाला है, पाउंड बढ़ने का डर. डायरेक्ट है ना, मैं जो बोल रहा था, सम डायरेक्टली सम इनडायरेक्टली लिखा था ना, तो ये क्या था, डायरेक्ट या इनडायरेक्ट? डायरेक्ट, ठीक है. तो इट्स अ डायरेक्ट एक्सपोजर. ओके, दिस एक्सपोजर ट्रांजैक्शन एक्सपोजर, लिखना. दिस एक्सपोजर अराइजेस, दिस एक्सपोजर अराइजेस, दिस एक्सपोजर अराइजेस
when a firm, this exposure arises when a firm has a known amount of foreign currency payable or receivable. When a firm has a known amount of foreign currency payable or receivable. When a firm has a known amount of foreign currency payable or receivable. Known amount of foreign currency payable or receivable. Comma, the home currency equivalent of which. The home currency equivalent of which. The home currency equivalent of which is not known. The home currency equivalent of which is not known. The home currency equivalent of which is not known. Full stop. Parachange. Example number one. Parachange. Example number one. An Indian firm exports goods to US. An Indian firm exports goods to US. An Indian firm exports goods to US. Full stop. It has $5 lakh receivable 3 months from now. It has $5 lakh receivable 3 months from now. It has $5 lakh receivable 3 months from now. 3 months from now. Full stop. Hence, rupee inflow after 3 months is uncertain. Hence, rupee inflow after 3 months is uncertain. Rupee inflow after 3 months is uncertain. Rupee inflow after 3 months is uncertain. Full stop. Example number two. Example number two. An Indian firm has imported goods from Japan. An Indian firm has imported goods from Japan. An Indian firm has imported goods from Japan. Full stop. It has yen 40 lakhs payable. Yen 40 lakhs payable after 6 months. It has yen 40 lakhs payable after 6 months. It has yen 40 lakhs payable after 6 months. Full stop. So, rupee outflow after 6 months. So, rupee outflow after 6 months. So, rupee outflow after 6 months is uncertain. So, rupee outflow after 6 months is uncertain. Rupee outflow after 6 months is uncertain. Example number three. An Indian firm has borrowed $500 million. $500 million. Full stop. It has to regularly pay interest and principal. It has to regularly pay interest and principal. It has to regularly pay interest and principal. Regularly pay interest and principal. Full stop. So, rupee outflow on each payment date. Rupee outflow on each payment date. Rupee outflow on each payment date is uncertain. Rupee outflow on each payment date is uncertain. Is uncertain. Example number four. An Indian firm has invested surplus funds abroad. An Indian firm has invested surplus funds in UK. An Indian firm has invested surplus funds in UK. Has invested surplus funds in UK. Surplus funds in UK. Full stop. It has
it has pound 4 lakh receivable. It has pound 4 lakh receivable 1 year from now. It has pound 4 lakh receivable 1 year from now. It has pound 4 lakh receivable 1 year from now. Full stop. Hence, rupee inflow. Hence, rupee inflow after 1 year is uncertain. Rupee inflow after 1 year is uncertain. Rupee inflow after 1 year is uncertain. ठीक है? तो ये हो गया transaction exposure, direct exposure है. ठीक है? Is it faced by all Indian firms, this one, or faced by a few Indian firms? Few. Transaction exposure तो केवल वही firms face कर रहे हैं जिनका export है, या जिनका import है, या जिनका foreign currency borrowing है, या जिनका foreign currency investment है. Transaction exposure is not faced by all. मैं तो ऊपर लिखाया था करेंसी एक्सपोजर इज फेस्ड बाय व्हाट ऑल. और करेंसी एक्सपोजर का आप टाइप्स का बात कर रहे हैं, उनमें से जो ट्रांजैक्शन एक्सपोजर इज इट फेस्ड बाय ऑल इंडियन फर्म्स? नो, ओनली बाय अ फ्यू इंडियन फर्म्स हु आर डायरेक्टली एंगेज्ड इन एक्सपोर्ट इंपोर्ट बोरिंग और इन्वेस्टमेंट. ठीक है, एक दो पैरा चेंज. दस ट्रांजैक्शन एक्सपोजर इज अ डायरेक्ट एक्सपोजर. दस ट्रांजैक्शन एक्सपोजर इज अ डायरेक्ट एक्सपोजर. Thus, transaction exposure is a direct exposure. Transaction exposure is a direct exposure faced only by a few firms. Faced only by a few firms. Faced only by a few firms who are actually engaged in. Faced only by a few firms who are actually engaged. Faced only by a few firms who are actually engaged in, who are actually engaged in export, comma import, comma foreign currency borrowing or investment, foreign currency borrowing or investment, foreign currency borrowing or investment. और इन्वेस्टमेंट फुल स्टॉप. तो क्लास के शुरू में जो मैं थियोरी का बात कर रहा था ना, स्टूपिडिटी ये होगा कि ये थियोरी तुमको लर्न करना पड़े, बिकॉज ये जो चार एग्जांपल लिया इंपोर्ट एक्सपोर्ट का, इनमें तो लर्न करने कुछ है ही नहीं. तुमको बैठ के वह एग्जांपल लेने, हम लोग एक्सपोर्ट करते यूएस में इतना डॉलर आने वाले, हम लोग इंपोर्ट करते यूएस से इतना पाउंड जाने वाले, हम लोग बाहर से बोरो कर रखे हैं डॉलर चुकाने, बाहर इन्वेस्ट कर रखे हैं पाउंड आने, मतलब ये तो अपना ही लैंग्वेज लिखना है ना, इसमें कोई प्रिपेयर करने का बात ही नहीं है. तो तुम इलॉजिकली टाइम वेस्ट करेगा तो अलग बात है, अदरवाइज देयर इज नो नीड ऑफ प्रिपरेशन. ठीक है, तो यू हैव टू बी स्मार्ट इन दैट रिगार्ड्स. और इसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज होता है कि क्लास एंड नेक्स्ट क्लास के बीच में एक बार घर पे नोट्स का रिव्यू हो जाना चाहिए, बिकॉज देन यू लिसन टू द क्लास. आप घर पे एक बार रिव्यू कर लोगे तो एकदम रिटेन रह जाएगा वो, फिर बाद में जब भी देखो. ठीक है, नेक्स्ट नंबर बी, इकोनॉमिक और ऑपरेटिंग एक्सपोजर. नंबर बी, इकोनॉमिक इकोनॉमिक और ऑपरेटिंग एक्सपोजर. इकोनॉमिक और ऑपरेटिंग एक्सपोजर. इकोनॉमिक और ऑपरेटिंग एक्सपोजर. इकोनॉमिक और ऑपरेटिंग एक्सपोजर. नाउ ये जो एक्सपोजर है इकोनॉमिक, this is an indirect exposure faced by all firms, but for most of the firms the effect is so insignificant that people hardly realize they are facing it and they hardly care about it. Economic exposure is indirect, complicated, and faced by all firms, but most of the cases where it is so indirect and so difficult to grasp that nobody cares about it. But for some firms, although it is indirect, but it is significant. But for many, many firms, it is insignificant and therefore nobody cares. So economic exposure ka instance kya sunna? You are an Indian firm who procure raw materials from India, who sell goods in India, who borrow in rupee for funding operations, who invest surplus fund in rupee. So aap raw material India se khareedte ho, maal India mein bechte ho, कभी पैसे का दरकार पड़ता है तो इंडिया से बोरो करते हो, कभी सरप्लस होता है तो इंडिया में इन्वेस्ट करते हो, कभी जिंदगी में ना डॉलर देखा है ना कभी देखेगा.
ओके, प्योर डोमेस्टिक इंडियन फर्म, प्योर डोमेस्टिक इंडियन फर्म। अब क्या हुआ, तुम जो गुड्स इंडिया में बेचता है वो गुड्स कोई और यूएस से मंगा के इंडिया में बेचता है, वही वाला गुड्स कोई और बाहर से मंगा के बेचता है, तो यू आर फेसिंग इम्पोर्ट कॉम्पिटिशन, यू आर फेसिंग इम्पोर्ट कॉम्पिटिशन। अगर डॉलर डेप्रिशिएट हो जाए, अगर डॉलर गिर जाए, तो डॉलर भी 65 करीब चल रहा है, अगर डॉलर गिर के 60-55 चला जाए, 60-55 चला जाए, तो वो जो इम्पोर्ट कर रहा है उसके लिए इम्पोर्ट सस्ता हो गया। सोचो जो पर्सन इम्पोर्ट कर रहा है $50,000 का, उसका 50,000 × 65 खर्चा लगना चाहिए था, पर डॉलर गिर गया तो 50,000 × 60 या 50,000 × 55 लग रहा है, तो उसके लिए तो इम्पोर्ट चीपर हो गया, तो उसके लिए इम्पोर्ट चीपर हो गया, तो वो जो है यहाँ पे दाम कम कर देगा, इंडिया में जो दाम है ना वो कम कर देगा, कम कर देगा। तो इन दैट केस तुम क्या करेगा, या तो तुम दाम मेंटेन करेगा, तो उस केस में योर वॉल्यूम विल बी हिट, कमती माल बेच पाओगे, और या अगर वॉल्यूम बचाना है तो तुमको भी दाम कम करना पड़ेगा, तो इन दैट केस योर मार्जिन विल बी हिट। तो या तो वॉल्यूम हिट या मार्जिन हिट, तो यहाँ पे यू आर अफेक्टेड इन योर बिजनेस, योर मार्केट वैल्यू ऑफ द फर्म विल बी गोइंग डाउन विदाउट हैविंग एनी डॉलर रिसीवेबल पेबल। तुम्हारा तो कोई डॉलर रिसीवेबल पेबल था ही नहीं, उसके बावजूद एक्सचेंज रेट चेंज होने से अफेक्ट पड़ गया ना, तो दैट इज नोन एज इकोनॉमिक एक्सपोजर या कॉम्पिटेटिव एक्सपोजर या ऑपरेटिंग एक्सपोजर। ठीक है, तो एकदम इनडायरेक्ट एक्सपोजर है, तो इसको बोलते हैं इकोनॉमिक एक्सपोजर। ठीक है, तो दूसरा एग्जाम्पल हो गया कि यू एक्सपोर्ट टू यूएस, आप यूएस पे एक्सपोर्ट करते हो, और यूएस पे जो आप गुड्स वहां भेजते हो ना, मैंने वहां अपने बेचते हैं, सोचो वहां वी सेल गुड्स, तो वहां जो अपने गुड्स सेल करते हैं वो जो गुड्स है वो बहुत ही कॉम्पिटेटिव मार्केट में वहां बिकता है, तो किस दाम पे बिकेगा, कितना क्वांटिटी बिकेगा वो अनसर्टन है, किस दाम पे बिकेगा, क्या क्वांटिटी बिकेगा वो अनसर्टन है, तो इन दैट केस वो अनसर्टन है, तो जो डॉलर रिसीवेबल जो आने वाला है दैट इज सर्टन और अनसर्टन, अनसर्टन, और उसका इक्विवेलेंट रूपी भी क्या है, अनसर्टन। ट्रांजैक्शन एक्सपोजर में क्या था, जो डॉलर आने वाला है वो क्या था, सर्टन, उसका रूपी इक्विवेलेंट क्या था, अनसर्टन। इकोनॉमिक तो और डिफिकल्ट हो गया, क्या पता किस दाम पे बिकेगा, क्या पता कितना क्वांटिटी बिकेगा, तो पी इंटू क्यू इज अनसर्टन, और एक बार वो सर्टन हुआ उसके बाद जो कन्वर्ट होगा रुपया में वो भी अनसर्टन, दैट्स इकोनॉमिक एक्सपोजर। तो ये ट्रांजैक्शन इकोनॉमिक है बिकॉज द फॉरेन करेंसी रिसीवेबल और पेएबल इज अनसर्टन ना। तीसरा, तुम यूएस में एक्सपोर्ट करते हैं, तुम यूएस में एक्सपोर्ट करते हैं और बिल रुपये बनाते हैं, यूएस में एक्सपोर्ट करते हैं और बिल जो बनाते हैं बिल वो रुपया ही बनाते हैं, तो इन दैट केस तुम्हारा तो रूपी रिसीवेबल है, यू एक्सपोर्ट टू यूएस एंड यू ड्रॉ द बिल इन रूपी, तो एक तरह से आपके पास तो रुपया आने वाला है, चाहे एक्सचेंज रेट बढ़े या गिरे, तुमने 5 लाख का बिल बनाया, 5 लाख रुपया का बिल, तो एक तरह से एक्सचेंज रेट चेंज होने से आपको फर्क नहीं पड़ेगा, बिकॉज तुमको तो 5 लाख उसको देना ही पड़ेगा, रूपी का बिल है, ध्यान रखो। हाउएवर इफ यू थिंक डीपली व्हाट विल हैपन ओवर हियर इज दैट जो यूएस वाला पार्टी है एक तरह से उसका ट्रांजैक्शन एक्सपोजर है, यूएस वाले पार्टी के लिए रूपी पेबल है ना, यूएस वाले पार्टी के लिए 5 लाख रूपी पेबल है, जब एक्सचेंज रेट 50 था उस समय बिल ड्रॉ हुआ था, तो एक्सचेंज रेट 50 था तो बिल ड्रॉ हुआ था, तो 5 लाख बाई 50, 5 लाख रुपया पे करने के चक्कर में 5 लाख बाई 50 कितना, $10,000 लगता उसका, पर जब एक्चुअल पेमेंट डेट आया तब एक्सचेंज रेट जो है दैट एक्सचेंज रेट हैज गॉन डाउन सपोज टू 40, गॉन डाउन टू 40, तो 5 लाख बाई 40 क्या हो गया, 12,500, 5 लाख बाई 50 के बदले 5 लाख बाई 40, $1 = 40 हो गया, 5 लाख बाई 40 12,500, तो उसके लिए कॉस्टिंग $10,000 के बजाय $12,500 हो गया, उसके लिए कॉस्टिंग $10,000 के बजाय $12,500 हो गया, a rise of 25%, $10,000 से $12,500, 2,500 बाई 10,000, 25%। इफ द इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड फॉर आवर प्रोडक्ट, इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड इज 2, 2 का इलास्टिसिटी है, तो इफ द प्राइस गोज अप बाई 1% डिमांड फॉल्स बाई 2%, तो इफ द प्राइस गोज अप बाई 25% डिमांड फॉल्स बाई 50%, तो नेक्स्ट टाइम जो ऑर्डर मिलेगा वो आधा मिलेगा, 50% डिमांड गिर जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग रूपी में बिल बना रहे थे, सोचे अपने को फर्क नहीं पड़ता, बट फर्क पड़ गया ना, बिकॉज उसको जो फर्क पड़ा वो अपना फर्क अपने को पास कर देगा। ठीक है, तो इनडायरेक्टली वी आर अफेक्टेड बाय एक्सचेंज रेट चेंजेस, दिस इज ऑल्सो इकोनॉमिक एक्सपोजर। व्हाट एक्सपोजर, इकोनॉमिक एक्सपोजर। तो इकोनॉमिक एक्सपोजर इज वेरी इनडायरेक्ट, इकोनॉमिक एक्सपोजर इज वेरी इनडायरेक्ट।
ठीक है, एंड इट इज फेस्ड बाय ऑल फर्म्स, प्योर डोमेस्टिक फर्म या एक्सपोर्ट फर्म इनवॉइसिंग इन रूपी या एक्सपोर्ट फर्म सेलिंग इन अ कॉम्पिटेटिव मार्केट सच दैट इवन द फॉरन करेंसी रिसीवेबल इज नॉट नोन. ठीक है, इकोनॉमिक एक्सपोजर, कॉम्पिटेटिव एक्सपोजर, ऑपरेटिंग एक्सपोजर. ठीक है, देखना दिस इज एन इनडायरेक्ट एक्सपोजर, दिस इज एन इनडायरेक्ट एक्सपोजर, दिस इज एन इनडायरेक्ट एक्सपोजर विच इज फेस्ड बाय ऑल फर्म्स, विच इज फेस्ड बाय ऑल फर्म्स, which is faced by all firms dash parachange example number 1. Example number 1, consider a purely domestic Indian company, consider a purely domestic Indian company. Example number 1, consider a purely domestic Indian company, purely domestic Indian company facing import competition, purely domestic Indian company facing import competition, facing import competition, purely domestic Indian company facing import competition, full stop. If rupee becomes stronger, if rupee becomes stronger, मैं बोल रहा हूँ रूपी बिकम स्ट्रॉन्गर, तो यू शुड अंडरस्टैंड अपने अगर डॉलर का एक्सचेंज रेट का बात कर रहे हैं, रूपी बिकम स्ट्रॉन्गर तो इसका मतलब 50 से 60 या 50 से 40, 50 से 40, बिकॉज जब 50-50 रेट बोल रहा हूँ तो डॉलर का रेट है, एक डॉलर 50 रुपया है, अगर एक डॉलर 40 रुपया हो गया तो रुपया महंगा हो गया ना, डॉलर 50 से 40, रुपया तो 1/50 था और वो 1/40 हो गया. आई होप इट इज ओके विद अस. रूपी बिकम स्ट्रॉन्गर मैंने वैसे बात करें 50 से 40. ठीक है, इफ रूपी बिकम स्ट्रॉन्गर कॉमा इंपोर्ट्स बिकम चीपर, तो जो इंपोर्ट कर रहा है उसको पेमेंट करना है सपोज $10,000 का, तो पहले 10,000 × 50 जाता, अब 10,000 × 40 जाएगा. ये सब आपको मेंटली सोचना पड़ेगा कि क्या बोलना चाह रहे थे, रूपी बिकम स्ट्रॉन्गर सब बोलना चाहे 50 से 40, तो $10,000 पे करना था, 10,000 × 50 जाता, अब 10,000 × 40 जा रहा है. ठीक है, इंपोर्ट्स बिकम चीपर, फुल स्टॉप. सो आवर इंपोर्ट कंपेटिटर विल रिड्यूस द प्राइस ऑफ द प्रोडक्ट इन इंडिया, आवर इंपोर्ट कंपेटिटर विल रिड्यूस द प्राइस ऑफ द प्रोडक्ट इन इंडिया, आवर इंपोर्ट कंपेटिटर will reduce the price of the product in India. Our import competitor will reduce the price of the product in India. Reduce the price of the product in India. Full stop. If the Indian firm does not reduce the price, if the Indian firm does not reduce the price, full stop, its volume will be hit. Kamti quantity bech payega, its volume will be hit. Full stop. If the Indian firm reduces the price, comma, its margins will be hit. Reduces the price, comma, its margins will be hit. Full stop. So, this purely domestic Indian firm is affected by exchange rate changes. So this purely domestic Indian firm is affected by exchange rate changes. So this purely domestic Indian firm is affected by exchange rate changes. Despite having no foreign currency payable or receivable.
despite having no foreign currency payable or receivable. Despite having no foreign currency payable or receivable. Full stop. Example number two. Example number two. Consider Vodafone. Consider Vodafone bracket UK firm. Consider Vodafone bracket UK firm. UK firm bracket close. Doing telecom business in India. Doing telecom business in India. Doing telecom business in India. In a highly competitive market. Doing telecom business in India in a highly competitive market. Doing telecom business in India in a highly competitive market. Full stop. The amount of rupee receivable. The amount of rupee receivable. The amount of rupee receivable from the Indian market. The amount of rupee receivable from the Indian market. The amount of rupee receivable from the Indian market is, kya likha hun, certain or uncertain? Kahan certain hai? Vodafone ka kitna rupee aane wala hai India se har saal, wo certain hai ki uncertain? Uncertain. Kitne subscribers honge, phone bill kitna use karenge, nahi karenge, kitna shift karega, portability hai wagaira, kahan pata usko? To Vodafone hai, home currency pound hai, foreign currency rupee hai, kitna rupee aane wala, wohi nahi pata. एक बार तो पहले वो पता होगा, उसके बाद वो कन्वर्ट होगा. अगर वो पता होता कितना रुपया आने वाला है, तब तो मैं इसको बोलता ट्रांजैक्शन एक्सपोजर. पर यहां तो जो रुपया आने वाला है वही नहीं पता कितना, और उसके बाद कन्वर्ट होगा तो और ज्यादा अनसर्टन. ये कौन सा एक्सपोजर है? इकोनॉमिक. ठीक है, क्या लैंग्वेज लिखे? द अमाउंट ऑफ रूपी रिसीवेबल फ्रॉम इंडियन मार्केट इज अनसर्टन. फुल स्टॉप. सो दिस इज अ केस ऑफ इकोनॉमिक एक्सपोजर. सो दिस इज अ केस ऑफ इकोनॉमिक एक्सपोजर. So this is a case of economic exposure. Economic exposure. Para change. Example number three. Consider an Indian firm. Example three. Consider an Indian firm. Consider an Indian firm exporting goods to US. Exporting goods to US and invoicing for rupees 5 lakh. Invoicing for rupees 5 lakh. For rupees 5 lakh. So rupees likha hai. Invoicing for rupees 5 lakh. Full stop. So there is no transaction exposure. So there is no transaction exposure. So transaction exposure to hai nahi. Transaction bol rahe, currency exposure nahi bol rahe. So there is no transaction exposure. 5 lakh rupiah pakka aane wala hai. No transaction exposure. Home currency rupiah aane wala hai. Full stop. However, if dollar depreciates from rupees 50 to rupees 40, if dollar depreciates from rupees 50 to rupees 40, if dollar depreciates from rupees 50 to rupees 40, comma, the dollar equivalent price for the US customer, the dollar equivalent price for the US customer, the dollar equivalent price for the US customer, dollar equivalent price for the US customer rises from, dollar equivalent price for the US customer rises from dash next line 5 lakh by 50, that is dollars 10,000 to 5 lakh by 40, that is dollars 12,500, rises from dollars 10,000 to dollars 12,500. Alag se, that is a rise of 25%, a rise of 25%, that is a rise of 25%. Full stop. If
price elasticity of demand is 2, if price elasticity of demand is 2, if price elasticity of demand is 2, comma, demand will fall by 25 into 2 equal to 50%. Demand will fall by 25 into 2, that is 50%. Full stop. So the Indian firm, is affected. So the Indian firm is affected by exchange rate change. Without having any foreign currency. Without having any foreign currency payable or receivable. Full stop. ये तीनों तो जो example मैंने लिखाया वो examples था जहाँ पे indirect effect है but significant है. Indirect है पर significant है, छोड़ नहीं सकता, manage करना पड़ेगा. Indirect insignificant effect क्या हो गया? एक मिनट. डॉलर जो है 50 से जो 65 चला गया, 65, तो इतने सारे चीज़ जो इंडिया में इम्पोर्ट होती है ना, खासकर मशीन्स इक्विपमेंट, वो सब का दाम बढ़ गया. इम्पोर्ट जो होता है ना मशीन्स प्रोडक्शन में जो काम आते हैं, उन सब का दाम कितना ज़्यादा बढ़ गया होगा. जस्ट थिंक अबाउट इट, डॉलर 50 से 65 30% बढ़ गया. तो जो मशीन इम्पोर्ट करते हैं उनका दाम तो एकदम एस्ट्रोनॉमिकली बढ़ गया. तो जो लोग भी इम्पोर्ट कर रहे हैं मशीन्स, उनका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ गया है, मशीन का कॉस्ट बढ़ गया. तो इन दैट केस जाहिर है वो लोग गुड्स एंड सर्विसेज का सेम दाम चार्ज करें कि ज़्यादा ज़्यादा. तो इससे तो इंडिया में इन्फ्लेशन होगा, और वो इन्फ्लेशन क्या अपने को अफेक्ट नहीं करेगा? करेगा. तो वी आर ऑल्सो अफेक्टेड, बाई एक्सचेंज रेट चेंजेस, बट देन हु केयर्स? इतना इनडायरेक्ट है, इतना इनसिग्निफिकेंट है कि हु केयर्स? ठीक है. तो इन दैट केस वही बोल रहे थे कि जो इकोनॉमिक एक्सपोजर इज फेस्ड बाई वॉट ऑल फर्म्स, तो एक्सचेंज रेट changes may bring about a change in inflation or a change in interest rate which affects all Indian companies and all Indian persons, but the effect is so insignificant and indirect that people hardly care. ठीक है, लिख देना. Last para, example number 4. In an integrated financial environment, comma, changes in exchange rate may bring about may bring about change in inflation and interest rate. Full stop. Thus the current fall in rupee from 50 to 65, is posing inflationary threats to the Indian economy. Full stop. This is also a case of economic exposure.
इकोनॉमिक एक्सपोजर, ठीक है। अब ये सब ध्यान कैसे रहता है, या तो जब डिस्कशन करते दो जन कि ट्रांजैक्शन एक्सपोजर में कौन कौन सा एग्जांपल था, तो याद करो ओके एक्सपोर्ट वाला, इंपोर्ट वाला, बोरिंग वाला, इन्वेस्टमेंट वाला। इकोनॉमिक में क्या क्या एग्जांपल था, ओके एक तो इलास्टिसिटी वाला था, जहाँ बिल बनाते रुपया में पर रेट चेंज होने से दाम चेंज हो जाता है। एक वो था जहाँ पे अपने इंडिया में माल बेचते हैं बट कोई और इंपोर्ट करके बेचता है तो रेट चेंज होने से उसका माल सस्ता हो जाता है। तीसरा था जहाँ वोडाफोन इंडिया में बेचता है पर उसको पता ही नहीं कितना रुपया आएगा। चौथा था जहाँ सर ने बोला कि एक्सचेंज रेट चेंज होने से इन्फ्लेशन इंटरेस्ट रेट चेंज हो जाएगा। तो मतलब एग्जैक्ट लैंग्वेज नहीं, तुमको मोर लेस स्टोरी ध्यान रहेगा, उस स्टोरी को तो अपने वर्ड्स पर समझाएगा। यू मे टेक टू लाइन्स मोर टू एक्सप्लेन, सो दैट इज इकोनॉमिक एक्सपोजर, ठीक है। तो लास्ट नंबर सी, नंबर सी ट्रांसलेशन और अकाउंटिंग एक्सपोजर। ट्रांसलेशन, ट्रांसलेशन और अकाउंटिंग एक्सपोजर, ट्रांसलेशन और अकाउंटिंग एक्सपोजर, ट्रांसलेशन और अकाउंटिंग एक्सपोजर। तो अकाउंटिंग से रिलेटेड है, इसका मतलब इंडियन पेरेंट कंपनी है, उसका सब्सिडरी बाहर है, या इंडियन हेड ऑफिस है, ब्रांचेस बाहर है, तो द फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स ऑफ द फॉरेन सब्सिडरीज और द ब्रांचेस हैव टू बी ट्रांसलेटेड एंड कंसोलिडेटेड इनटू अ कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स ना। तो जो इंडियन कंपनी जिसका सब्सिडरीज बाहर है तो ईयर एंडिंग में उनका फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को तो रूपी में कन्वर्ट करके कंसोलिडेटेड बनाना पड़ेगा। तो वो जो ट्रांसलेट होगा, अकाउंटिंग ट्रांसलेशन करेंगे, उसके कारण गेन लॉस होगा, वो जो गेन लॉस होगा दैट इज अकाउंटिंग एक्सपोजर। तो अकाउंटिंग एक्सपोजर अराइजेस इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ द ट्रांसलेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स ऑफ फॉरेन सब्सिडरीज एंड फॉरेन ब्रांचेस इनटू द पेरेंट कंपनीज होम करेंसी, ठीक है। तो और दिस एक्सपोजर इज नोन एज अकाउंटिंग एक्सपोजर। इसमें ऐसा है कि जैसे कुछ आइटम्स हिस्टोरिकल रेट पर ट्रांसलेट होते, लाइक प्लांट एंड मशीनरी, मेरा जो फॉरेन ब्रांच या सब्सिडरी है अगर वो एक प्लांट यूज़ कर रहा है, मेरा ब्रांच यूएस में है तो एक प्लांट यूज़ कर रहा है, तो उसका जो हिस्टोरिकल जब प्लांट खरीदा था ना तब जो एक्सचेंज रेट था उसी रेट पे ट्रांसलेट होता है, आज के रेट पे नहीं होते। और तो और सेल्स है, परचेजेस है जो उसका हुआ है वो तो पूरे थ्रू आउट द ईयर होता है, तो वो एवरेज रेट पे होते हैं। और जो डेटर्स क्रेडिटर्स वगैरह मॉनिटरी आइटम्स है वो क्लोजिंग रेट पे होते हैं, तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 11 के अनुसार अलग अलग रेट पे ट्रांसलेट होते हैं, कोई करंट रेट पे, कोई हिस्टोरिकल रेट पे, कोई एवरेज रेट पे, और उस ट्रांसलेशन से कुछ गेन लॉस हो जाता है, उसको बोलते हैं अकाउंटिंग एक्सपोजर। हाउएवर लॉजिकली इन अ वेरी वेरी परफेक्ट फाइनेंशियल मार्केट अकाउंटिंग एक्सपोजर इज नोशनल नॉट एक्चुअल, बिकॉज ये तो बुक एंट्री हो रहा है। डेटर्स को ट्रांसलेट किए 60 के रेट पे, क्रेडिटर्स को ट्रांसलेट किए 60 के रेट पे, तो कौन सा वो ट्रांसलेट होके वो रुपया आ गया, वो तो बुक एंट्री था, $10,000 इंटू 60 खत्म, वो तो बुक एंट्री था, कैश फ्लो तो था नहीं। तो देखा जाए तो इट इज़ नोशनल, डजेंट मैटर, वो प्रॉफिट लॉस इलॉजिकल है, जस्ट बुक एंट्री है। बट प्रॉब्लम ये है कि अगर पीएल अकाउंट है इस कंपनी का और पीएल अकाउंट में डेबिट साइड में देर इज़ अ फॉरेक्स लॉस, और फॉरेक्स लॉस है 60 लाख, तो 60 लाख का लॉस होने के कारण इस साल का प्रॉफिट कम हुआ, प्रॉफिट कम हुआ तो ईपीएस कम हुआ। अब लोग अगर फुटनोट्स, नोट्स टू द अकाउंट्स को देख के ये पाएंगे कि यार ये 60 लाख का लॉस तो अकाउंटिंग वाला है और अकाउंटिंग वाला तो नोशनल होता है, चल एक काम करें 60 लाख को ऐड बैक कर दे प्रॉफिट में, फिर ईपीएस निकालें, फिर शेयर का प्राइस निकालें। तो बोलते हैं कि अगर ऐसा वर्ल्ड होता ना जहां लोग इतने एफिशिएंट है, जहां पे फुट नोट्स को प्रॉपरली रीड करके इनकॉर्पोरेट करते हैं, तब तो ये जो एक्सपोजर है ये नोशनल है, बिकॉज लोग ऐड बैक कर लेंगे। बट सिंस मार्केट्स आर इम्परफेक्ट एंड पीपल डू नॉट अंडरस्टैंड दिस, तो अगर लॉस हुआ अकाउंटिंग में उससे ईपीएस कम होगा, उससे शेयर प्राइस कम होगा, तो अल्टीमेटली अगर शेयर प्राइस कम हो गया तो हमने स्टार्ट किए थे सेंसिटिविटी ऑफ द मार्केट वैल्यू ऑफ द फर्म टू अनएक्सपेक्टेड चेंजेस इन एक्सचेंज रेट, यानी एक्सचेंज रेट चेंज होने से आपका मार्केट वैल्यू तो फर्क पड़ रहा है। तो दिस एक्सपोजर इन एन इम्परफेक्ट वर्ल्ड एक्चुअल बिकम्स वॉट एक्चुअल, इन अ परफेक्ट वर्ल्ड दिस इज नोशनल बुक एंट्री, नो कैश फ्लोज आर इन्वॉल्व्ड, बट इन एन इम्परफेक्ट वर्ल्ड इट अफेक्ट्स द शेयर प्राइसेस, देयरफॉर इट इज वॉट एक्चुअल, ठीक है। तो ये अपने को समझाना है अकाउंटिंग एक्सपोजर में, लिखना। This relates to the translation of
This relates to the translation of financial statements. This relates to the translation of financial statements. Financial statements of foreign subsidiaries and branches. Translation of financial statements of foreign subsidiaries and branches. Translation of financial statements of foreign subsidiaries and branches into the parent company's home currency. Foreign subsidiaries and branches into the parent company's home currency. Into the parent company's home currency. Into the parent company's home currency. Full stop. Since this is just a book entry and does not involve actual cash flows, since this is just a book entry and does not involve any cash flows, since this is just a book entry and does not involve any cash flows, comma, this exposure is notional. Full stop. Parachange. However in real life, comma, investors are immature. Full stop. They treat this exposure as actual. This exposure also affects the share price. Full stop. So this exposure becomes real. So first para mein likha notional hai, second para mein likha bazaar inefficient, isliye kya hai? Real. This exposure also becomes real. Full stop. ठीक है, तो अपना कितना पॉइंट्स कंप्लीट हुआ टोटल में? चार. क्या पॉइंट नंबर वन था? फॉरेन एक्सचेंज मार्केट का स्ट्रक्चर. पॉइंट नंबर टू था क्या? एक्सचेंज रेट सिस्टम्स. और पॉइंट नंबर थ्री था करेंसी एक्सपोजर. इसमें पॉइंट नंबर वन और पॉइंट नंबर थ्री, दे आर इंपॉर्टेंट थियरी क्वेश्चन. ठीक है, पॉइंट नंबर वन एंड थ्री इंपॉर्टेंट थियरी क्वेश्चन. मार्क करते रहना बीच में जो बोलता हूँ मैं. ठीक है, और पॉइंट नंबर टू बताना पड़ा एक बार, आने को आ सकता है. Okay, but cannot talk about it very precisely. अब जानबूझ के क्या कर रहा हूँ, पॉइंट नंबर फोर में आई एम ट्राइंग टू गो इन टू द प्रैक्टिकल मैथमेटिकल एस्पेक्ट. नॉट डेट ऑल द थियोरिटिकल एस्पेक्ट आर ओवर. थोड़ा सा प्रैक्टिकल करते हैं. ठीक है, उसके बाद जाके फिर से थियोरी में आ जाएंगे. ठीक है, पॉइंट नंबर फोर एक्सचेंज रेट. एक्सचेंज रेट डिस्कस कर रहे हैं. नाउ एक्सचेंज रेट में बी डिफाइंड एज व्हाट? द प्राइस ऑफ वन करेंसी इन टर्म्स ऑफ अनदर. एक्सचेंज रेट इज द प्राइस ऑफ वन करेंसी इन टर्म्स ऑफ अनदर. ये एक्सचेंज रेट का डेफिनेशन है. एक्सचेंज रेट्स का दो तरह का कोटेशन होता है, एक होता है डायरेक्ट कोट, एक होता है इनडायरेक्ट कोट. डायरेक्ट कोट, इनडायरेक्ट कोट. डायरेक्ट कोट का मतलब वन यूनिट ऑफ फॉरेन करेंसी इज इक्वल टू हाउ मेनी यूनिट्स ऑफ होम करेंसी. वन यूनिट ऑफ फॉरेन करेंसी इक्वल टू हाउ मेनी यूनिट्स ऑफ होम करेंसी. एक फॉरेन करेंसी कितना होम करेंसी है? तो इंडिया पॉइंट ऑफ व्यू से $1 इक्वल टू 60 रुपीज इज अ डायरेक्ट कोट. £1 इक्वल टू 95 रुपीज इज अ डायरेक्ट कोट. तुम देख रहे हैं मैं क्या बोल रहा हूँ? एक फॉरेन करेंसी कितना होम करेंसी है, जो कि यूएस के पॉइंट ऑफ व्यू से $1 इक्वल टू 60 इज एन इनडायरेक्ट कोट. आप यूएस के पॉइंट ऑफ व्यू सोचो,
$1 इक्वल टू 60, तो यूएस के पॉइंट ऑफ व्यू से तो $1 होम करेंसी हो गया, तो एक होम करेंसी इक्वल टू कितना फॉरेन करेंसी है, दैट्स एन इनडायरेक्ट कोट. व्हाट कोट? इनडायरेक्ट कोट, समझ गया. तो डायरेक्ट कोट मतलब होता है वन फॉरेन करेंसी इक्वल टू कितना होम करेंसी, और इनडायरेक्ट कोट होता है वन होम करेंसी इक्वल टू कितना फॉरेन करेंसी. सम्स में डायरेक्ट इनडायरेक्ट का नॉलेज काम नहीं आता है, बट बताने वाइज जरूरी है बताना, ठीक है. तो और एक चीज, जस्ट बिकॉज टर्मिनोलॉजी का बात कर रहे हैं, एक होता है कोटेशन इन अमेरिकन स्टाइल, एक होता है कोटेशन इन यूरोपियन स्टाइल. कोटेशन इन अमेरिकन स्टाइल, कोटेशन इन यूरोपियन स्टाइल. कोटेशन इन अमेरिकन स्टाइल इज अ डायरेक्ट कोट अकॉर्डिंग टू यूएस. कोटेशन इन अमेरिकन स्टाइल इज अ डायरेक्ट कोट अकॉर्डिंग टू यूएस. और डायरेक्ट कोट का मतलब शायद तुम सुना था अभी, वन यूनिट ऑफ फॉरेन करेंसी इक्वल टू कितना होम करेंसी. तो बोल रहे डायरेक्ट कोट अकॉर्डिंग टू यूएस, तो यूएस का होम करेंसी क्या है? डॉलर. यानी एक पाउंड इक्वल टू कितना डॉलर, एक यूरो इक्वल टू कितना डॉलर, एक रूपी इक्वल टू कितना डॉलर, एक येन इक्वल टू कितना डॉलर. बार बार डॉलर बोलते जा रहा हूं. दैट इज अ कोटेशन इन अमेरिकन स्टाइल. एंड अ कोटेशन इन यूरोपियन स्टाइल इज एन इनडायरेक्ट कोट अकॉर्डिंग टू यूएस, इज एन इनडायरेक्ट कोट अकॉर्डिंग टू यूएस, विच मीन्स $1 इक्वल टू कितना यूरो, $1 इक्वल टू कितना पाउंड, $1 इक्वल टू कितना रूपी, $1 इक्वल टू कितना येन, ठीक है. तो ये पूरा पोर्शन जो बोला बोलना पड़ा इसलिए बिकॉज ये टर्म्स तो जानना पड़ेगा ना, बट ट्रूली स्पीकिंग सम्स लेवल पे एकदम काम नहीं आता. इनफैक्ट कोई ज्यादा इनके बारे में सोचे तो सम्स होता हुआ नहीं होगा, उल्टा नेगेटिव इफेक्ट है. तो कांट अवॉइड इट, बट एट द सेम टाइम बोलना जरूरी है कि डू नॉट ट्राई टू थिंक अबाउट ऑल दिस व्हाइल डूइंग सम्स. व्हाइल डूइंग सम्स कैसे करना, वी विल टॉक अबाउट इट, ठीक है. तो लेकिन एक्सचेंज रेट, एक्सचेंज रेट में भी डिफाइंड एज, एक्सचेंज रेट में भी डिफाइंड एज द प्राइस ऑफ वन करेंसी. एक्सचेंज रेट में भी डिफाइंड एज द प्राइस ऑफ वन करेंसी. एक्सचेंज रेट में भी डिफाइंड एज द प्राइस ऑफ वन करेंसी इन टर्म्स ऑफ अनदर. एक्सचेंज रेट में भी डिफाइंड एज द प्राइस ऑफ वन करेंसी इन टर्म्स ऑफ अनदर. द प्राइस ऑफ वन करेंसी इन टर्म्स ऑफ अनदर. फुल स्टॉप. देर आर टू टाइप्स ऑफ एक्सचेंज रेट कोटेशंस. देर आर टू टाइप्स ऑफ एक्सचेंज रेट कोटेशंस. एक्सचेंज रेट कोटेशंस डैश नेक्स्ट लाइन फर्स्ट बुलेट. टाइप वन, डायरेक्ट वर्सेस इनडायरेक्ट कोट. डायरेक्ट वर्सेस इनडायरेक्ट कोट. डायरेक्ट वर्सेस इनडायरेक्ट कोट. क्यू यू ओ टी ई. डायरेक्ट वर्सेस इनडायरेक्ट कोट. इसके अंदर डायरेक्ट कोट. डायरेक्ट कोट का मतलब है वन यूनिट ऑफ एफ सी, वन यूनिट ऑफ एफ सी फॉरेन करेंसी इक्वल टू हाउ मेनी यूनिट्स ऑफ होम करेंसी, इक्वल टू हाउ मेनी यूनिट्स ऑफ होम करेंसी, हाउ मेनी यूनिट्स ऑफ होम करेंसी. वन यूनिट ऑफ फॉरेन करेंसी इक्वल टू हाउ मेनी यूनिट्स ऑफ होम करेंसी, ठीक है. नेक्स्ट लाइन, वन पाउंड इक्वल टू रूपीज 97.84. वन डॉलर इक्वल टू रूपीज 64.30, ठीक है. दीज आर डायरेक्ट कोट्स इन इंडिया. लिख दो, दीज आर डायरेक्ट कोट्स इन इंडिया. इंडियन पॉइंट ऑफ व्यू से डायरेक्ट कोट है. दीज आर डायरेक्ट कोट्स इन इंडिया. दीज आर डायरेक्ट कोट्स इन इंडिया. फिर इनडायरेक्ट कोट. इनडायरेक्ट कोट वन यूनिट ऑफ एच सी
one unit of home currency, one unit of home currency equal to how many units of foreign currency? One unit of home currency equal to how many units of foreign currency? One unit of home currency equal to how many units of foreign currency? Next line. So 1 rupee equal to dollar 0.0172. 1 rupee equal to dollar 0.0172. 1 rupee equal to pound 0.00847. These are indirect quotes in India. These are indirect quotes in India. Type 2 - American versus European quote. American versus European quote. American quote - it is a direct quote from US point of view. Direct quote from US point of view. - 1 euro equal to dollars 1.2350. 1 pound equal to dollars 1.8920. ये सब तो US का direct quote है ना, तो इसको बोलते हैं American style, American quotation. फिर European quote - it refers to indirect quote from US point of view. Indirect quote from US point of view - $1 equal to euro 0.9350. $1 equal to pound 0.4720. ठीक है, $1 बोल रहे हैं तो वन होम करेंसी इक्वल टू हाउ मेनी फॉरेन करेंसी, इनडायरेक्ट कोट ना, वो है यूरोपियन कोट. ठीक है, तो एक बार ये बेसिक टर्म डायरेक्ट इनडायरेक्ट बताना जरूरी था, उसके लिए बताना पड़ा. ठीक है, पॉइंट नंबर फाइव कन्वर्जन प्रोसेस. ओके, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर प्रैक्टिकल. एक अमाउंट को दूसरे करेंसी में कन्वर्ट करना आना चाहिए, उसके बिना कोई सम नहीं हो पाएगा. कन्वर्जन प्रोसेस दो स्टेजेस में करा रहा हूँ, स्टेज 1 विदाउट बिडास्क, स्टेज 2 विथ बिडास्क, बिडास्क के बिना फिर बिडास्क के साथ. ठीक है, कन्वर्जन प्रोसेस में लिख दो स्टेज 1 विदाउट बिडास्क, स्टेज 1 विदाउट बिडास्क, विदाउट बिडास्क. ठीक है, ध्यान दो, अगर अपने को रेट दिया हुआ है, सुनना, अगर रेट दिया हुआ है डॉलर पर पाउंड - 1.7350, पे अटेंशन ओवर हियर, डॉलर पर पाउंड 1.7350. नाउ हियर पाउंड इज द बेस करेंसी, डॉलर इज द प्राइस करेंसी.
price currency. If you want to do sums right in foreign exchange, you have to focus on the base currency. Dollar per pound, kiska daam hai? Pound ka. Dollar per pound, kiska daam hai? Pound ka. In terms of dollars. A by B, kiska daam hai? B ka. In terms of A. Okay, pound is the base currency. Pound ka daam 1.7350. ठीक है? तो in that case, suppose वो बोला है, आपको 40,000 डॉलर चाहिए. आपको 40,000 डॉलर चाहिए. आप बैंक के पास गए, आपके पास पाउंड है, आप 40,000 डॉलर लेने गए. तो आपको कितना डॉलर देना पड़ेगा 40,000 आपको कितना पाउंड देना पड़ेगा 40,000 डॉलर पाने के लिए. क्वेश्चन समझ गया? तुम्हारे पास पाउंड है पॉकेट में, तुम डॉलर 40,000 लेने गया, तो तुमको कितना पाउंड देना पड़ेगा 40,000 डॉलर के लिए? बोलो. 40,000 इंटू दिस और 40,000 डिवाइड बाई दिस. या 40,000 इंटू दिस. तो पढ़ाई के बिना भी हो सकता है, कॉमन सेंस वाइज. तुम पढ़ाई से रिलेटेड सोच रहे हो, तुम जनरल भी सोचता ना, कॉमन सेंस वाइज होता है. टॉकेटिव वे में, फ्रेंडशिप में बोल देता किसी को, हाँ सर ऑब्वियस है. तो इन दैट केस कोई कॉमन सेंस, 40,000 इंटू की 40,000 डिवाइड. फिर से बोल दे रहे, मेरे पास पाउंड पॉकेट में है, हम डॉलर खरीदने गए हैं बैंक के पास, काउंटर पे खड़े हैं, तो हम पाउंड निकाल के देंगे तो वो 40,000 डॉलर देगा ना. तो मेरे को पूछना है तुमसे, वो 40,000 डिवाइड बाय दिस रेट कि 40,000 इंटू दिस रेट? डर के बोल रहा होगा तो अलग बात है, वरना दिस इज वेरी वेरी सरप्राइजिंग. ये जनरली रॉन्ग होता नहीं, और यहाँ पढ़ाई का बात ही नहीं हो रहा है. यू आर थिंकिंग फ्रॉम पढ़ाई का एनवायरमेंट, तब हो सकता है इसलिए ज़्यादा गड़बड़ हो जा रहा है. कॉमन सेंस वाइज, एक पाउंड ज्यादा महंगा है कि एक डॉलर ज्यादा महंगा है? पाउंड ज्यादा महंगा है. पाउंड ज्यादा महंगा है, दिख रहा है? एक पाउंड 1.7 डॉलर है, तो जाहिर है 40,000 डॉलर के लिए तो कमती पाउंड चाहिएगा. मैं पढ़ाई का बात ही नहीं कर रहा हूं, 40,000 डॉलर के लिए तो कमती पाउंड चाहिएगा. पाउंड तो महंगा है. एक पाउंड अगर 1.7 डॉलर होता है, तुम सोचो एक पाउंड 1.7 डॉलर का मुकाबला करता है, ठीक है? तो 40,000 डॉलर का मुकाबला करने के लिए तो 40,000 से कमती पाउंड चाहिए. तो कॉमन सेंस वाइज सोचता तो भी इट वुड बी 40,000 डिवाइड बाय दिस, 40,000 डिवाइड बाय दिस, ठीक है? सिंस कॉमन सेंस पे डाउट हो जाते हैं हम लोग को पढ़ाते हुए, ठीक है? तो इसलिए हम लोग तो और हेज कर देते हैं, ठीक है? तो इन दैट केस ये किसका रेट है? पाउंड का. ये पाउंड का रेट है. एक पाउंड इक्वल टू इतना. तो अगर 40,000 पाउंड होता तो यूनिटरी मेथड सर, एक पाउंड इक्वल टू इतना, तो 40,000 पाउंड इक्वल टू 40,000 इंटू इतना. पर मैंने 40,000 क्या बोला था? डॉलर्स. तो ये क्या ये डॉलर का रेट है? नहीं, ये तो पाउंड का रेट है. तो क्या होगा? डिवाइड. यानी कि लर्न करने वाइज देखो, एग्जाम में कोई भी करेंसी दे सकता है. वही मैंने यहाँ पे रूपी डॉलर लिया होता तो डिवाइड लोग फटाफट बोल देते, ठीक है? बट रूपी दे जरूरी नहीं देता, दूसरा करेंसी भी देते. तो इन दैट केस जो अमाउंट कन्वर्ट करना है 40,000, वो आपको दिखता रहेगा और एक रेट दिखता रहेगा. उसके साथ या तो इंटू या डिवाइड ही कर सकते हो, और तीसरा कोई पैदा ही नहीं हुआ. तो इन दैट केस अगर वो जो 40,000 है वो बेस करेंसी है, क्या है वो? बेस करेंसी. तो इन दैट केस बेस करेंसी का ही तो रेट है, ठीक है? तो क्या होगा? मल्टीप्लाई. पर वो 40,000 अगर प्राइस करेंसी है तो क्या होगा? डिवाइड. तो डिवाइड होगा, ठीक है? अभी डिस्कशन चल रहा है, ठीक है? मैं अपने आप डिक्टेट कर दूंगा, डोंट वरी. सपोज अपने को दिया हुआ है SAR साउथ अफ्रीकन रैंड पर इटालियन लिरा, साउथ अफ्रीकन रैंड पर इटालियन लिरा, और रेट है 0.7650. साउथ अफ्रीकन रैंड पर इटालियन लिरा और रेट है 0.7650, ठीक है? बेस करेंसी क्या है? इटालियन लिरा. लिरा, ओके, लिरा इज द बेस करेंसी. तो इन दैट केस क्वेश्चन बोला है कि एक पर्सन है जो साउथ अफ्रीका से इटली घूमने जा रहे हैं, साउथ अफ्रीका से इटली घूमने जा रहे हैं, और डिसाइड किया अपना बजट कि वो टोटल स्पेंड करेगा, इन द एंटायर ट्रिप ही विल स्पेंड 5 लाख साउथ अफ्रीकन रैंड, 5 लाख साउथ अफ्रीकन रैंड स्पेंड करेगा, ठीक है? तो जाहिर है स्पेंड करने के लिए तो उसको तो लेरा में चेंज करना पड़ेगा. वो स्पेंड करेगा 5 लाख. जब तुम घूमने जा रहे हैं, बजट बनाया 50 लाख रुपया स्पेंड करेंगे, तो जहाँ जा रहे हो वहाँ का तो करेंसी लेना पड़ेगा. तो 5 लाख साउथ अफ्रीकन रैंड का बजट है और उसको कन्वर्ट करना चाह रहा है लेरा में, कन्वर्ट करना चाह रहा है लेरा में. कितना लेरा मिलेगा?
5 लाख और ये रेट है, आपको इंटू या डिवाइड कुछ करना है, क्या करना है? 5 लाख डिवाइड करने, बिकॉज तुमको स्टोरी से मतलब नहीं है, यू फोकस ऑन द फैक्ट दैट 5 लाख क्या था, 5 लाख क्या था, साउथ अफ्रीकन रैंड, ओके, 5 लाख जो है वो साउथ अफ्रीकन रैंड था, और साउथ अफ्रीकन रैंड का तो रेट ही नहीं है, ये रेट तो लेरा का रेट है, तो क्या होगा डिवाइड? गलत थिंकिंग का आएगा, सुनना, तो बोलेगा सर आप ही तो बोले कि लेरा बाई करना है, ठीक है, साउथ अफ्रीकन रैंड सेल करना है, लेरा बाई करना है, तुम फोकस ये करो ना यार, जो 5 लाख तुम यूज कर रहे हो, 5 लाख है क्या, खत्म, 5 लाख है क्या, साउथ अफ्रीकन रैंड, और ये रेट तो साउथ अफ्रीकन रैंड का है नहीं, तो क्या होगा डिवाइड? डिवाइड मल्टीप्लाई कैसे रॉन्ग हो सकता है? इट्स नॉट पॉसिबल मैकेनिकली. जो अमाउंट दिया हुआ है 40,000, 50,000, 60,000, इज इट द बेस करेंसी? इफ येस तो मल्टीप्लाई. इज इट द प्राइस करेंसी? तो क्या होगा डिवाइड. नोबडी कैन मेक अ प्रॉब्लम एंड इट इज नॉट डिपेंडेंट अपॉन कॉमन सेंस. फिर कॉमन सेंस का बात नहीं आ रहा है कि हम लोग देखेंगे, जैसे कॉमन सेंस अभी कोई यूज करता तो ऐसे यूज करता. सब पूरा समझ में आ रहा है, लेरा सस्ता है, साउथ अफ्रीकन रैंड महंगा है. लेरा सस्ता है, देखो 1 लेरा इक्वल टू पॉइंट कुछ है, ओके, साउथ अफ्रीकन रैंड महंगा है. तो आपने बोला 5 लाख साउथ अफ्रीकन रैंड, तो 5 लाख साउथ अफ्रीकन रैंड वो तो अगर महंगा है तो उससे लेरा ज्यादा निकलना चाहिए, उससे लेरा 5 लाख से ज्यादा आना चाहिए. तो 5 लाख और 0.7650, अगर 5 लाख से ज्यादा लाना है तो डिवाइड करके तो ज्यादा आएगा. 5 लाख से मेरे को ज्यादा लाना है तो वो तो 0.7650 से डिवाइड करके ही ज्यादा आएगा, ठीक है. आई होप इट इज ओके. कोई स्टूडेंट यहाँ पूछा हुआ है कभी क्लास में मेरे, सर डिवाइड करने से बढ़ कैसे जाता है, सोचो, ठीक है. तो हाइट्स हो जाएगा, ये फ्रैक्शन है, फ्रैक्शन से डिवाइड करेंगे तो बड़ा ही आएगा. तो आई टेन टू ट्राई टू इंश्योर दैट इंट्यूशन पे छोड़ने के बजाय स्पेसिफिकली बता दे. तो मैंने स्पेसिफिकली डिवाइड मल्टीप्लाई बेस करेंसी के हिसाब से बताया. जो अमाउंट दिया हुआ है अगर वो बेस करेंसी का है तो रेट से क्या होगा मल्टीप्लाई, और जो अमाउंट दिया हुआ है अगर वो प्राइस करेंसी का है तो क्या होगा डिवाइड. इससे कोई भी सम रॉन्ग नहीं हो सकता है कोई भी हालत में, ठीक है. तो बट कुछ स्टूडेंट बाद में पढ़ने के बाद वो लोग को ऐसा लगता है कि सर इतना जरूरत नहीं है, हम लोग तो कॉमन सेंस वाइज समझ में आ जाता है. अगर समझ में आ जाता है कॉमन सेंस वाइज, दैट्स वेरी गुड, आप वैसे ही करो, ये समय मत जाओ जो मैं बोल रहा हूँ, ठीक है. तो बिकॉज क्या ये सम आने वाला है, 5 लाख बता डिवाइड करके कितना आया, मानी कोई सम थोड़ी बनता है एग्जाम का. यू मे अंडरस्टैंड दिस इज अ पार्ट ऑफ अ बिग सम ना, तो इसका कोई मार्क्स तो है नहीं, ये तो अपने थ्रू थ्रू हो रहा है, तो इसमें कोई रीजन ही नहीं है कि हम कैसे दिखाएंगे क्या लिखेंगे. दिस इज नॉट अ टेस्टेबल क्वेश्चन, ठीक है. दिस इज अ पार्ट ऑफ अ सम, तो इट इज योर मेंटल थॉट, आपको जैसे मैंने सोचिए, ठीक है. तो पर राइट कीजिए, ठीक है, दैट इज इंपॉर्टेंट. लिखो गिवन ए बाय बी, गिवन ए बाय बी, गिवन ए बाय बी डैश, बी इज नोन एज द बेस करेंसी. B is known as the base currency. Next line. A is known as the price currency. A is known as the price currency. In all sums, next line. In all sums of foreign exchange, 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 comma, we should focus on the base currency. We should focus on the base currency. We should focus on the base currency. Parachange. Given an amount, say 5 lakh. Given an amount, say 5 lakh. Say 5 lakh, comma, we need to convert, we need to convert, we need to convert, full stop. So we have to decide whether to multiply or divide. So we have to decide whether to multiply or divide by the exchange rate given. So we have to decide whether to multiply or divide by the exchange rate given. We have to decide whether to multiply or divide by the exchange rate given. Multiply or divide by the exchange rate given. Multiply or divide by the exchange rate given. Full stop. Parachange.
if 5 lakh is the base currency, if 5 lakh is the base currency, 5 lakh is the base currency, or base currency ka hi to daam hai, ye rate kiska hai, base currency ka. If 5 lakh is the base currency dash, kya decide hua, multiply, dash multiply, aapko multiply karna hai, dash multiply. Next line, if 5 lakh is the price currency, if 5 lakh is the price currency, dash divide. If 5 lakh is the price currency, dash divide. Parachange example. A US person decides to travel to UK, Japan and Canada. UK, Japan and Canada. Full stop. He will spend £40,000. Yen 6 lakh. And CAD, Canadian dollar, and CAD 75,000 respectively. तो यूके में जो घूमने जा रहा है स्पेंड करेगा £40,000, जापान घूमने जा रहा है स्पेंड करेगा 6 लाख येन, और कनाडा घूमने जा रहा है स्पेंड करेगा 75,000 कनेडियन डॉलर. फुल स्टॉप. द एक्सचेंज रेट्स आर यूएसडी पर जीबीपी, ओके, यूएस डॉलर पर ग्रेट ब्रिटिश पाउंड. ठीक है, कभी कभी करेंसीज सिंबल्स में दिया रहता है, कभी कभी लेटर्स में दिया रहता है. यूएसडी पर जीबीपी डैश 1.6750. JPY जापानीज येन पर यूएसडी डैश 130.30. CAD पर यूएसडी डैश 0.8750. कनेडियन डॉलर पर यूएस डॉलर 0.8750. नेक्स्ट लाइन, व्हाट अमाउंट ऑफ USD is required for the trip. What amount of USD is required for the trip? What amount of USD is required for the trip? What amount of USD is required for the trip? ठीक है, तो वो तीन जगह जाएगा, तीनों जगह खर्चा बता दिया, अपने को USD पता करना है. तो पहला चालू करते हैं, फर्स्ट वाला जो है अभी डिस्कस हो रहा है, डिक्टेशन नहीं हो रहा है, पहले डिस्कस कर रहे हैं. डिस्कस एंड कैलसी चल रहा है. यूके में कितना अमाउंट स्पेंड करेगा, समय देखो, यूके में कितना अमाउंट स्पेंड करेगा, 40,000 क्या है, पाउंड है. यहाँ पे बेस करेंसी क्या है, पाउंड ही तो बेस करेंसी है. तो 40,000 पाउंड है, और पाउंड बेस करेंसी क्या होगा, मल्टीप्लाई 40,000 इंटू दिस इज व्हाट, $67,000 चाहिए. चलो, हो गया एक आंसर. नेक्स्ट, जापान में कितना स्पेंड करेगा, 6 लाख येन. येन तो ये है, और ये तो प्राइस करेंसी है, तो क्या होगा, डिवाइड 6 लाख डिवाइड बाय 130.3 क्या 4604 व्हाटएवर. ठीक है, उतना डॉलर्स. फिर कनाडा में कितना स्पेंड करेगा, 75,000 क्या, कनेडियन डॉलर्स 75,000. सीएडी तो न्यूमरेटर प्राइस है, तो क्या होगा, डिवाइड. ठीक है, तो कोई जनरल नॉलेज एग्जाम नहीं चल रही है कि 10 कंट्री का तुम एक्सचेंज रेट पूछेगा, बता कनाडा कितना, फिल इन द ब्लैंक्स. तो प्लीज़ ये सब दुख नहीं होना है कि अपने तो ये करेंसी सुने ही नहीं है. सुनने पेपर डिपेंडेंट नहीं है, अपने लिए सब अल्फाबेट्स है, A B C D जो दो ना, डजंट मैटर. ठीक है, तो लिखो सॉल्यूशन.
amount required for UK travel. Amount required for UK travel. Amount required for UK travel equal to 40,000 multiplied by 1.6750. 40,000 multiplied by 1.6750. 40,000 multiplied by 1.6750 equal to $67,000. $67,000. बोलते समय बोलते हैं $67,000. लिखते समय लिखते हैं क्या? $67,000. वही 67,000 के बाद डॉलर लिखना सही तरीका नहीं लिखने का, ठीक है? $67,000. नेक्स्ट, अमाउंट रिक्वायर्ड फॉर जापान ट्रिप. अमाउंट रिक्वायर्ड फॉर जापान ट्रिप. अमाउंट रिक्वायर्ड फॉर जापान ट्रिप इक्वल टू 6 लाख डिवाइडेड बाय 130.3. 6 लाख डिवाइडेड बाय 130.3 इक्वल टू $4604.75. नेक्स्ट, अमाउंट रिक्वायर्ड फॉर कैनेडा ट्रिप. अमाउंट रिक्वायर्ड फॉर कैनेडा ट्रिप. अमाउंट रिक्वायर्ड फॉर कैनेडा ट्रिप. फॉर कैनेडा ट्रिप इक्वल टू क्या अमाउंट था? 75,000 डिवाइडेड बाय 0.8750. 75,000 डिवाइड बाय 0.8750 इक्वल टू $85,714.28. 85714.28. $85,714.28. $85,714.28. तीनों ऐड. टोटल अमाउंट रिक्वायर्ड. टोटल अमाउंट रिक्वायर्ड. तीनों ऐड कर दो. तीनों डॉलर्स ही तो आए. तो तीनों ऐड कितना आया? 1,57,319.03. $157,319.03. तो पाउंड में था तभी तो डॉलर में कन्वर्ट किए थे. कर रहे क्या थे फिर अपने? सब तो डॉलर में लाए हम लोग. पाउंड में घूमने के लिए कितना डॉलर चाहिए? जापान में घूमने के लिए कितना डॉलर चाहिए? कनाडा में घूमने के लिए कितना डॉलर चाहिए? डॉलर में ही तो आंसर लाए हैं. ये जो रेट था डॉलर और पाउंड का रेट था, तो अगर आपको पाउंड दिया हुआ था 40,000, कन्वर्ट किए तो किस में आंसर आएगा? और तीसरा रेट कौन सा है यहाँ पे? डॉलर और पाउंड ही तो है. तो 40,000 पाउंड आप कन्वर्ट किए तो डॉलर में ही तो आंसर आएगा. येन में कैसे आंसर आ जाएगा? फिर ये रेट था 600,000 येन था. आप कुछ भी 600,000 येन को कन्वर्ट किए किस में आंसर आएगा? डॉलर. डॉलर में आंसर आ रहा है बिकॉज सारा रेट तो डॉलर के साथ ही दिया हुआ है. कनेडियन डॉलर, पाउंड डॉलर, ठीक है? तो मतलब वो डाउट हो रहा है कि उसको डॉलर में कैसे आंसर आ रहा है, येन वगैरह में नहीं आ रहा है. सारा रेट तो डॉलर के अगेंस्ट में है. तुमने पाउंड को डॉलर में कन्वर्ट किया, येन को डॉलर में किया, कनेडियन डॉलर को डॉलर में किया, है ना? ये थोड़ी बोल रहा हूँ कि जितना सम्स होगा फॉरेक्स में सारा आंसर डॉलर में आएगा. ओके, यहाँ पे बात हो रहा है, ठीक है? नेक्स्ट, तो मेरे को जो समझ में आया वो ये कि ये जो डिवाइड मल्टीप्लाई है ये तुम लोग को एकदम समझ में आ गया है. कन्फ्यूजन किसको होगा बोल दे रहा हूँ, जो बॉटम लाइन समझने के बजाय एक्स्ट्रा कुछ सोच लेगा. ओके, ये स्टोरी है, यानी हम लोग को पाउंड चाहिए, चाहिए पहिए वो अलग बात है. अल्टीमेटली अमाउंट क्या दिया हुआ देखना, 50,000. वो अमाउंट जो करेंसी दिया हुआ वो नीचे वाला करेंसी है तो इनटू, ऊपर वाला करेंसी है तो डिवाइड, ठीक है? तो देर इज नो एक्सेप्शन टू दिस, इट हैज टू हैपन दैट वे, ठीक है? एंड देन ऑल लॉजिक विल कम आउट. नेक्स्ट, स्टेज 2. स्टेज 1 में क्या लिखे थे? विदाउट बिड आस्क लिखे थे. स्टेज 2 विथ बिड आस्क. विथ बिड आस्क. विथ बिड आस्क. विथ बिड आस्क. लिसन केयरफुली. अगर रेट है ए बाय बी तो बेस करेंसी बी है. दो रेट दिया हुआ है, एक एक्स दिया हुआ है, एक वाई दिया हुआ है. दो रेट रहेगा 4.70/4.79. मैं जनरल बता रहा हूँ इसलिए रेट्स ले रहा नहीं. आपको कस्टमर को अगर बी खरीदना है,
तो दायां वाला रेट, अगर आपको बी खरीदना है तो राइट वाला रेट, ज्यादा वाला, अगर आपको बी बेचना है तो लेफ्ट वाला रेट, ठीक है। इफ यू वॉन्ट टू बाई द डिनोमिनेटर बेस करेंसी, ज्यादा वाला रेट, ये तो ज्यादा वाला रेट होता है। एंड इफ यू वॉन्ट टू सेल द करेंसी बी, तो कौन सा रेट, लेफ्ट वाला रेट। रेट दिया हुआ है, रेट दिया हुआ है डॉलर पर पाउंड 1.6250 ऑब्लिक 1.6280। बोर्ड पे क्या चीज का रेट है, पाउंड का, पाउंड का रेट तुमको नहीं दिखे कि ये पाउंड का रेट है तो सम होना डिफिकल्ट है, पूरा स्ट्रेस पाउंड पे। तो अगर आपको पाउंड खरीदना है कौन सा रेट, 1.6280। आपको पाउंड बेचना है तो कौन सा रेट, 1.6250, ठीक है। आपको डॉलर खरीदना है कौन सा रेट, नहीं सुना, इफ डॉलर खरीदना है कौन सा रेट, 1.6250, बिकॉज डॉलर खरीदना है मतलब पाउंड बेचना है, डॉलर खरीदना है मतलब पाउंड बेचना है, और पाउंड बेचने का कौन सा रेट, 1.6250। समझ में आ रहा है, इफ यू डू नॉट थिंक अबाउट द बेस करेंसी गड़बड़ हो जाएगा। द लैंग्वेज ऑफ द सम मे फोकस ऑन द प्राइस करेंसी, दे मे फोकस, यू फोकस ऑन दैट एंड रिवर्ट बैक टू द बेस। डॉलर खरीदना है, सही है, ठीक है, डॉलर खरीदना है मतलब पाउंड बेचना है, लेफ्ट वाला रेट 1.6250। जहाँ बेस करेंसी पे फोकस लूज किया, सम रॉन्ग हो जाएगा। तो पहले स्टेज वन स्टेज टू में डिफरेंस सोचो। स्टेज वन में रेट दिया हुआ था, रेट चुनना नहीं पड़ रहा था, केवल तुम लोग को दिमाग लगाना पड़ रहा था डिवाइड या मल्टीप्लाई। स्टेज टू में दो दो रेट दिया हुआ है, तो जब बोलेगा ना 50,000 डॉलर को चल पाउंड में कन्वर्ट कर, 50,000 डॉलर है पाउंड में कन्वर्ट कर, समझ में आ रहा है, डॉलर ऊपर है डिवाइड होगा, 50,000 डॉलर है कन्वर्ट कर, अब किससे डिवाइड, वो झमेला हो रहा है ना, तो विद बिडास्क पे रेट चुनना पड़ रहा है, फिर डिवाइड मल्टीप्लाई तो सीख ही चुके हैं अपने अभी। डिड यू अंडरस्टैंड व्हाट आई सेड, 50,000 डॉलर है कन्वर्ट करना है, तुम लोग समझ गए सर, डॉलर ऊपर आ गया, अब डिवाइड का समय, एकदम सही है, पर डिवाइड इससे करें कि इससे करें, वहां सम रॉन्ग हो जाएगा ना। तो वो कैसे डिसाइड करेंगे कि जो नीचे वाला करेंसी है उसको खरीदना है तो दायां वाला रेट, और नीचे वाला करेंसी को सेल करना है तो बायां वाला रेट, ठीक है, ओके। तो इन दैट केस स्टोरी के फॉर्म में पूछ रहे हैं, तुमको स्टोरी सुनते हुए ये सोचना है कि अल्टीमेटली सर पाउंड क्या करने के लिए बोल रहे हैं। एंड यू लिसन टू द स्टोरी, आई विल से वेरी वेरियस स्टोरीज, स्टोरी से आपको ये समझना है कि सर पाउंड को क्या करने बोल रहे हैं। तुम जैसे ही ये पकड़ लिया रेट तुम चुन लेगा, ठीक है। तो इन दैट केस स्टोरी क्या है, यूएस वाला पर्सन वो एक्सपोर्ट किया यूके में, यूएस वाला पर्सन एक्सपोर्ट किया यूके में, और अगले को पार्टी से 40,000 पाउंड मिला। यूएस वाला पर्सन एक्सपोर्ट किया यूके में, अगले को 40,000 पाउंड पार्टी से मिला, पर है तो वो यूएस का पर्सन, उसको तो अल्टीमेटली डॉलर चाहिए, तो बैंक के पास गया, ठीक है। तो बैंक के पास वो गया डॉलर खरीदने, पाउंड बेचने, ठीक है, पॉकेट में क्या उसके, पाउंड 40,000, तो बैंक को 40,000 पाउंड निकाल के देगा और बैंक से डॉलर लेगा, कौन सा रेट, 1.6250, क्योंकि पाउंड बेच रहा है, पाउंड उसके पास है, पाउंड बेच रहा है, पाउंड बेस करेंसी है। क्या डॉलर खरीद रहा है, गलत है, राइट है, डॉलर खरीद रहा है, सही बात है, बट फोकस आपको उस पर नहीं करना है। पाउंड सेल कर रहा है, पाउंड नीचे वाला करेंसी है, पाउंड सेल कर रहा है 1.6250, और 40,000 क्या था, पाउंड, ये रेट भी क्या है, पाउंड, तो क्या मल्टीप्लाई लगेगा, ठीक है। एक क्या बोलते हैं, इंपोर्टर है यूके का, और वो जो इंपोर्टर है यूके का, वो इंपोर्ट किया है गुड्स, उसको $70,000 पे करना है। यूके का इंपोर्टर है, यूएस से गुड्स इंपोर्ट किया, माल आ गया, $70,000 पे करना है। तो बैंक के पास गया, क्या करने, डॉलर्स खरीदने, वो तो यूके का पर्सन है, उसको पाकी पार्टी को डॉलर्स देना है 70,000, तो बैंक के पास गया, पॉकेट में क्या लेके, पाउंड, ठीक है, तो और पाउंड दे के बैंक से डॉलर खरीदेगा, कौन सा रेट,
1.6250 पाउंड बेच रहा है, घुमा के स्टोरी बोला, बोला तो वही पाउंड बेच रहा है, पॉकेट में पाउंड लेके गया है, बैंक को पाउंड देगा उससे डॉलर लेगा, पाउंड बेच रहा है, पाउंड बेच रहा है 1.6250। पर इस बार जो 70,000 था वो क्या था? डॉलर्स। तो क्या होगा? डिवाइड, डिवाइड होगा। यू हैव टू फोकस ऑन द बेस करेंसी। तीसरा स्टोरी, यूएस का एक कोर्स है कॉल्ड द सीपीए कोर्स, सर्टिफाइड पब्लिक अकाउंटेंट, विच इज इक्विवेलेंट टू चार्टर्ड अकाउंटेंसी इन इंडिया। तो यूके का पर्सन है, वो सोचा सीपीए करेंगे, यूके का स्टूडेंट है सोचा सीपीए करेंगे, सीपीए। तो यूके का स्टूडेंट सीपीए करेगा, सीपीए का कोर्स फीस है ढाई हज़ार डॉलर। क्या कोर्स फी है? $2,500। तो $2,500 जो है उसको सीपीए इंस्टीट्यूट को देना पड़ेगा। कहाँ का स्टूडेंट है? यूके का। ओके, ब्रिटिश स्टूडेंट है, सीपीए कोर्स करेगा, $2,500 उसको सीपीए इंस्टीट्यूट को देना है। तो इन दैट केस वो बैंक के पास गया, पॉकेट में क्या लेके? पाउंड। मन में फीलिंग्स कोर्स करने का, ठीक है, पाउंड लेके गया और बैंक से जाके डॉलर खरीदना चाह रहे, कौन सा रेट? 1.6250। फिर से पाउंड बेच रहे, ठीक है, वो पाउंड बेच रहा है, डॉलर खरीद रहा है, सही बात है, पर हमको फोकस करना है पाउंड पे। पाउंड बेच रहा है 1.6250 और 2,500 क्या था? डॉलर्स। और ये तो पाउंड का रेट है, क्या होगा? डिवाइड, ठीक है। तो अगर बिडास दिया हुआ है तो एक्चुअली आपका दो स्ट्रेस आ गया। पहला स्ट्रेस, रेट चुनो, क्या चुनो? रेट, ये वाला या ये वाला, वो रेट चुनो। कैसे? ये सोच के कि बेस करेंसी को खरीदना है कि बेस करेंसी को बेचना है। मोस्ट पीपल मेक मिस्टेक्स बिकॉज उनको लास्ट में ध्यान ये रहता है कि सर ने ये बोला, खरीदना है तो राइट वाला रेट, बेचना है तो लेफ्ट वाला रेट। आई सेड बेस करेंसी खरीदना है तो राइट वाला रेट, और तुमको सुन रहा होगा खरीदना है तो राइट वाला रेट, तो गलत हो जाएगा, ठीक है। बेस करेंसी खरीदना है तो राइट वाला रेट, बेस करेंसी बेचना है तो लेफ्ट वाला रेट। रेट चुरा गया और उसके बाद जाके वो जो अमाउंट है 40,000 और जो रेट चुना उसको डिवाइड या मल्टीप्लाई, वो एकदम ईजी है। वो 40,000 अगर बेस ही है तो मल्टीप्लाई, और 40,000 अगर प्राइस करेंसी है तो क्या होगा? डिवाइड, ठीक है। देखो गिवन ए बाय बी डैश x/y, गिवन ए बाय बी डैश x/y, नेक्स्ट लाइन, गॉट टू कन्वर्ट अ सर्टन अमाउंट से 80,000, Got to convert a certain amount, say 80,000. नेक्स्ट लाइन, स्टेप वन, चूज द रेट दैट इज एक्स और वाई. चूज द रेट दैट इज एक्स और वाई डैश। नेक्स्ट लाइन में, फोकस ऑन द बेस करेंसी दैट इज बी. फिर से नेक्स्ट लाइन, if customer wants to buy B, dash ask rate, that is Y. Y वाला रेट लेंगे, B खरीदना है दाहिने वाला, ask rate, that is Y. Next line, customer wants to sell base currency. Dash, choose bid rate, that is X. तो नीचे वाले को खरीदना है तो दायां वाला रेट, नीचे वाले को बेचना है तो बायां वाला रेट, ठीक है। फिर step two, divide or multiply 80,000
by the chosen rate. Divide or multiply 80,000 by the chosen rate. Divide or multiply 80,000 by the chosen rate. वो एक्स और वाई जो चुना होगा उसके साथ 80,000 को मल्टीप्लाई या डिवाइड करने, डिवाइड क्या था, डिवाइड बाय द चोजन रेट, ठीक है, तो उसमें लिख दो एज अर्लियर डिस्कस्ड डैश नेक्स्ट लाइन, इफ 80,000 इज बी डैश मल्टीप्लाई, देखिए बी का ही तो रेट है, इफ 80,000 इज बी डैश मल्टीप्लाई, नेक्स्ट लाइन इफ 80,000 इज ए डैश डिवाइड पैरा चेंज एग्जाम्पल given USD per euro dash 1.1350/1.1390 given USD per euro 1.1350/1.1390 next line case 1 European company exports goods to US. European company exports goods to US and receives $90,000. European company exports goods to US and receives $90,000. Full stop. Convert this into euro. Bolo answer. Tumko sochna hai story mein euro ko buy karna hai ki sell karna hai. That is what you should think. After reading the question again and again, you should think ultimately bank ke paas jaake euro khareed rahe hai ki euro bech rahe hai. स्टोरी को रीड कर करके सोचो, तुम फिजिकली इमेजिन करो कि ये कंपनी बैंक के पास जा रहा है, काउंटर पे खड़ा है, क्या मांग के क्या दे रहा है, मतलब यूरो अल्टीमेटली बैंक से मांग रहा है कि यूरो बैंक को दे रहा है, यूरो बैंक से मांग रहा है, साफ साफ लिखा यूरोपियन कंपनी एक्सपोर्ट किया है यूएस में, उसको कितना डॉलर मिला है, $90,000 मिल गया पॉकेट में है, बैंक के पास गया, $90,000 निकाल के बैंक के काउंटर में रखा और यूरो मांग रहा है ना, डॉलर बेच के यूरो मांग रहा है, यूरो बाई करना है, कौन सा रेट 1.1390, ठीक है, तो 1.1390 ये रेट यूज होगा, और जो क्या था अमाउंट क्या था 90,000, क्या था $90,000 था, डॉलर्स तो ऊपर है, तो क्या होगा डिवाइड, ठीक है लिख दो सॉल्यूशन ऑन कन्वर्जन कॉमा the company gets 90,000 divided by 1.1390 the company gets 90,000 divided by 1.1390 equal to what equal to euro 79,000 16.68 itna euro mila $90,000 ka itna euro mila Case 2. Case 2. A US person decides to travel. A US person decides to travel to Europe. And has a budget of $5 lakh. And has a budget of $5 lakh. Full stop. How much amount of euro he receives on conversion?
how much amount of euro he receives on conversion. How much amount of euro he receives on conversion. On conversion. US का आदमी बैंक के पास गए डॉलर लेके ना, डॉलर लेके पॉकेट में, यूरो खरीदने तो यूरो खरीदना है, यही वाला रेट 1.1390 और फिर से वो क्या लिखा है मैंने अमाउंट 5 लाख, 5 लाख डॉलर्स और रेट यूरो का क्या होगा डिवाइड, पूरा सेम आंसर है, लिख दो ऑन कन्वर्जन. On conversion, the US person gets, on conversion, the US person gets 5 lakh divided by 1.1390. On conversion, the US person gets 5 lakh divided by 1.1390. Kya? Euro 4,38,981.56. इतना यूरो मिला. केस थ्री, केस थ्री, यूएस कंपनी इंपोर्ट्स फ्रॉम यूरोप, यूएस कंपनी इंपोर्ट्स फ्रॉम यूरोप, यूएस कंपनी इंपोर्ट्स फ्रॉम यूरोप एंड इज सपोज टू पे यूरो, एंड इज सपोज टू पे यूरो 75,000 and is supposed to pay euro 75,000. Supposed to pay euro 75,000. Full stop. How much dollar required? How much dollar required? US company import ki hai goods. Pay karna hai kitna euro? 75,000 euro pay karna hai party ko. Bank ke paas gaya. US company bank ke paas gaya. पॉकेट में क्या लेके, डॉलर्स, क्या खरीदने, यूरो, ठीक है, यूरो खरीदने, यूरो का खरीदने का रेट 1.1390, ओके, बट इस बार यूरो का अमाउंट दिया हुआ है, क्या अमाउंट है, यूरो 75,000, क्या होगा मल्टीप्लाई, ठीक है, लिख दो, टू बाय यूरो 75,000, टू बाय यूरो 75,000, द यूएस कंपनी विल रिक्वायर, to buy euro 75,000, comma the US company will require, to buy euro 75,000, comma the US company will require 75,000 into 1.1390, 75,000 into 1.1390 equal to dollars 85,425, dollars 85,425. Dollars 85,425. Case 4. A European firm has surplus funds of euro 5 lakh. A European firm has surplus funds of euro 5 lakh. A European firm has surplus funds of euro 5 lakh. Surplus funds of euro 5 lakh. And wants to invest in US. And wants to invest in US. Wants to invest in US. Full stop. How much investment would be made? How much investment in dollars would be made? How much investment in dollars would be made? How much investment in dollars would be made? इमेजिन कर लो यूरोपियन फर्म को, यूरोपियन फर्म बैंक के पास गए, यूरोपियन फर्म बैंक के पास गए, इमेजिन कर लो पॉकेट में क्या लेके, यूरो, ओके, यूरो जो इन्वेस्ट करना है वो लेके, तो यूरो दे रहा है और डॉलर्स ले रहा है, तो यूरो तो बेच रहा है ना, यूरो बेचने का 1.1350 और 5 लाख शायद यूरो ही है ना, हाँ, तो क्या होगा इनटू, लिख दो, ऑन कन्वर्जन, ऑन कन्वर्जन, on conversion comma the European firm, on conversion comma the European firm will receive, on conversion comma the European firm will receive 5 lakh into 1.1350, 5 lakh into 1.1350 equal to what, dollars 5 lakh
67,500. 567,500. Dollars 567,500. Dollars 567,500. ठीक है तो? तो कहीं कहाँ ऑफ ट्रैक होगा ना, मतलब वेयर इज द प्रॉब्लम ऑकरिंग, समझना व्हेन यू इंट्रोस्पेक्ट. तुम एक तो हो सकता है फोकस नहीं कर रहे कि अल्टीमेटली नीचे वाला करेंसी को बाई करना है कि सेल करना है, ये सोच रहे हैं. दूसरा, अगर वो कर रहा भी होगा तो स्टोरी से तुमको वो समझने में डिफिकल्टी हो रहा होगा जो स्टोरी दिया हुआ है. तो उसके लिए मैंने देखा कि अगर तुम फिजिकली सोचो एक बार कि कस्टमर जा रहा है बैंक के पास, एक बार उस लेवल पे एक बार आ जाओ और वहाँ सोचा करो कि यार पॉकेट में क्या है, क्या देके क्या लेने चाह रहे हैं, मतलब उस लेवल पे सोचो तो क्लियर हो जाता है वो. यू जस्ट इमेजिन दैट द कस्टमर इज गोइंग टू द बैंक, इमेजिन द काउंटर, व्हाट इज ही टेकिंग आउट ऑफ द पॉकेट, व्हाट इज ही गिविंग, व्हाट इज ही आस्किंग. वहाँ पे एकदम क्लियर हो जाता है कि अल्टीमेटली नीचे वाला करेंसी वो बैंक से जाके खरीद रहा है कि बेच रहा है. ठीक है, तो इन दैट केस ये जो चार केसेज है इनमें जो किए हैं दे विल बी द प्रैक्टिस का मोड कि जिससे आप सोच पाओगे सेटिस्फाइड हो कि नहीं हो. ऑफकोर्स फर्स्ट क्लास ऑफ फॉरेक्स से लेकर लास्ट क्लास ऑफ फॉरन एक्सचेंज तक हर क्लास में तो कन्वर्जन कर रहे हैं. ये जो कन्वर्ट वाला पार्ट है ये तो हर क्लास में ही होगा, बिकॉज देर इज नो समन फॉरन एक्सचेंज जो विदाउट कन्वर्जन हो जाएगा. ठीक है, दिस इज नॉट लाइक फुल स्टॉप हो गया. ठीक है, वी जस्ट इंट्रोड्यूस्ड इट. ओके, नाउ फाइनली आज का क्लास एंड करते हैं. मैं क्लास टाइमिंग्स वगैरह प्रिसाइसली एक्सप्लेन कर रहा हूँ जिससे कन्फ्यूजन नहीं हो जाए. अपना ट्यूसडे थर्सडे क्लास है. क्लासेस जब दोनों पार्ट होगा, FM पार्ट वन और ये जो फॉरेक्स वाला पार्ट टू, तब तो क्लासेस उस समय 11:30 से 1:30 होगा, फिर ब्रेक होगा, फिर 2:00 से लेके 4:00 होगा. ठीक है, तो ट्यूसडे एंड थर्सडे. बट अभी 11:30 वाला स्लॉट चालू नहीं हुआ है. इट विल स्टार्ट इन अ कपल ऑफ वीक्स, आई विल अनाउंस. टिल देन अभी जो क्लासेस चल रही है वो 2:00 से चल रही है. तो ट्यूसडे जो क्लास 2:00 होती है वो वेडनेसडे को 11:30 पे यहीं पे रिपीट होती है. इन केस यू मिस आउट द क्लास ऑन ट्यूसडे, इट्स रिपीटेड ऑन वेडनेसडे 11:30 ओवर हियर. ठीक है, वैसे थर्सडे जो आज अभी 2:00 क्लास हुई है वो फ्राइडे, थर्सडे 2:00 फ्राइडे 11:30 पे यहीं पे रिपीट होती है. ठीक है, इन केस आप नेक्स्ट डे रिपीट नहीं कर पाओ किसी कारण से, तो इन दैट केस एल्गिन रोड पे रिपीट नहीं होता है, मैंगो लेन में रिपीट कर सकते हो. ठीक है, सैटरडे एंड संडे रिपीट चलता है 10:30 10:30. ट्यूसडे वाली क्लास सैटरडे को 10:30 और थर्सडे वाली क्लास संडे को 10:30. समझ गया? अगर आप मैंगोलिन में नहीं कर रहे हो तो बांगुड़ वाले सेंटर पे, एड्रेस पे कोई याद नहीं है, वहाँ पे सैटरडे को क्लास जो है 6:00 टू, ये ट्यूसडे वाली क्लास रिपीट होगी और संडे वाली जो थर्सडे वाली क्लास है वो 12:00 रिपीट होगी. 12:00. ठीक है, तो इफ़ यू विल स्टे ऑन दैट साइड, सैटरडे 6 बजे, संडे 12 बजे. ठीक है, तो ये दिस इज द वे. तो इसका मतलब कोई रीजन नहीं है कि आपका मिस होना चाहिए, अनलेस अंटिल यू आर आउट स्टेशन फॉर द एंटायर वीक. ठीक है, तो मिस करोगे नेक्स्ट क्लास समझने में घोर तकलीफ होगा. ठीक है, तो जो भी फ्रेंड्स लोग अगर बाई चांस कोई इधर बिकॉज ऑफ लैक ऑफ इन्फॉर्मेशन नहीं आए होंगे, नहीं पता होगा, तो इन दैट केस टेल देम टू रिपीट दिस क्लास टुमारो 11:30. ठीक है, तो देन कम टू द नेक्स्ट क्लास. अदरवाइज अभी जो किए बेस करेंसी प्राइस करेंसी कैसे समझ में आएगा. ठीक है, तो यू कैन नॉट मिस अ क्लास. ओके, मैट वगैरह जो है मैं या तो थर्सडे या ट्यूसडे को डिस्ट्रीब्यूट करूँगा. ठीक है, मैट अभी विदाउट मैट चल रहा है.